Friends, in first lecture, I talked about the stresses and the concept of stress, how the stress varies from one end to another end and how to calculate. And my second lecture was on stress-strain relation and on the concept of elasticity. We have seen the behavior of metals, especially ductile metals. And today, this third lecture, it is very important and it is shear force and bending moment. But before you understand shear force and bending moment, you have to go in flashback of its background. The background of shear force bending moment comes from the reactions. So you need to understand what are different kind of the supports, what are reactions, how to calculate reactions, and then what are the different type of beams, what are different type of loadings, and then come into calculation of shear force and bending moment. After calculation, draw the shear force and bending moment diagram. So today's lecture is really very important. It is important for all exams, whether it is engineering service, GATE, any state exam, or you are writing your semester exam. If you understand the basic concepts of this topic, I am very sure you can handle the difficult to difficult questions easily. The strength of material itself is conceptual, and this topic is one of the most conceptual topics, right? Understanding deeply is very important. Equilibrium conditions, static stability, these all things come into the picture, and these are needed to calculate the shear force and bending moment. So before I deal directly shear force bending moment, I have to deal the reactions, as I told. So what are type of supports, right? So type of supports, when I say type of supports, actually loading may be of three types. One, only in one direction, that is called one dimensional. For example, gravitational force is acting vertically down. So the self weight is also vertically down, and at the same time, the applied load or the moving load also may be vertically down in the direction of gravity. This is called one dimensional loading. But in most of the cases, you will find there may be two dimensional or three dimensional loadings, because always there is some horizontal component of the load. For example, there is wind, there is any earthquake, or there is any kind of the movement in the machinery. So there may be two dimensional loading, or in some cases there may be three dimensional loading. The behavior of a support will depend upon ki what is loading. It is one dimensional, two dimensional, or three dimensional. Whether simply force is acting, which is a point load, or the applied load is UDL or UBL, all these things will come into the picture to calculate the reaction. So we can deal with the 1D loading, right, 2D and 3D. This normally is a rare case, because in most of the cases you will find either there is axial load as well as vertical load, or there may be a wind force and gravitational force. So this is the rare chance. This is commonly under discussion, and practically you will find 3D loading also, but in most of the cases in our syllabus, if you see the questions which are asked in exam, they are normally two dimensional loading. Isko kehte hain plane loading, right? Plane loading, or these kind of structures are called plane structure. These are called space structures, right? So this is a space structure or 3D loading. This is plane loading or plane structures, two dimensional. So our focus will be here, but we also will discuss for better understanding certain cases of the 3D. If you remove one load, this automatically will become an special case of 2D. So no need to discuss the 1D loading, right? When I say ki we are going to discuss the loading and the reactions are of different type, fixed reactions or the fixed support, then we have the hinge support, right, roller support. So one by one, if we see type of supports, then first is fixed support. Fixed support is something like one end is fixed. This is fixed support.
I'm not talking about the second end. Second end may be anything, but let us say fixed support. Once it is fixed, this fixed support is also called rigid support. This is also called rigid support. This is also called built-in support. Iske kai naam hai. Built-in support, right? Ye sab isi ke naam hai. This is monolithically casted in beam. Jaise koi aapne beam li, maybe RCC beam or maybe steel beam. There may be direct welding or monolithic casting also can happen, right? For example, there is a vertical member and there is a horizontal member, right? And this is another horizontal. Then if all these members are simultaneously manufactured or casted, then this is built in, right? This is beam, this is second one is column, and this joint is built in joint, right? Built in or rigid or fixed, right? So this is the fixed support. Fixed support does not permit horizontal movement. This support will not allow horizontal movement, will not allow vertical movement, will not allow rotation. If it is two-dimensional loading, then two-dimensional loading, we have to consider what are those two dimensions, right? We have to consider what are the two dimensions. These two dimensions we have to understand. Let us say this is X and this is Y, right? So the loading is in XY plane. 2D loading means the loading is in XY plane. There will be X component of force, there will be Y component of force, right? So if I take the load is in X direction as well as in Y direction, it means this is the force P. This force P will have the two components, right? One will become an X component. So force PX will be how much? You can find it will be P cos theta. And force P in Y direction will be how much? P sin theta, right? And let us say this distance from the support is at a distance X, right? This is the support. This is fixed support A, the free end is B, and this is any point X, or it is a point A. Now, once you find the components of load P, one is P cos theta vertical component, other is P sin theta horizontal component. I can show you the vertical and horizontal components both. This load can be resolved in two components. What? One is vertical, so this becomes P sin theta, and other is horizontal, so this becomes P cos theta. Now, under the effect of P sin theta, which is how much? This is PY. So this is PY, P sin theta. This is PX, P cos theta. So under this vertical load, we can definitely find reactions. So there will be a response reaction here because this support will not permit movement. If this does not permit movement, there will be an equal support. Jitna bhi downward load hoga, utna hi vertical reaction hoga. This vertical reaction, I can say, reaction in which direction? X or Y? It is in Y direction. So reaction in Y direction will be, can you find how much will be? Summation of vertical forces must be zero. So this reaction in the Y direction must be equal to PY, and this PY must be equal to the P sin theta, right? Similarly, if you make summation of forces in X direction 0, why we are taking summation of forces in X 0, summation of forces in Y 0, summation of moments about the Z axis 0? Because this body is in stable equilibrium. The body as a whole, this beam as a whole must not move when it is static and stable. ये स्टेशनरी भी है, स्टेबल भी है, तभी आप इसको हुक्स लॉ के अंदर स्टडी कर सकते हैं. और ये इलास्टिक कंडीशन में लोड होना चाहिए. लोड अप्लाइड प्रोड्यूसेस स्ट्रेस व्हिच इज विद इन द इलास्टिक लिमिट, तभी आप इसका एनालिसिस अकॉर्डिंग टू द हुक्स लॉ कर पाएंगे. सो दिस रिएक्शन इज इन एक्स डायरेक्शन, एंड अगेन दिस एक्स डायरेक्शन विल बी द रिएक्शन इक्वल टू पी एक्स, एंड दिस इज नथिंग बट पी एक्स, दिस इज नथिंग बट पी कॉस थीटा. तो ये तो रिएक्शन हो गया. सो पी साइन थीटा and P cos theta, these are the reaction, right? अब मैं इसको आपको हटा देता हूं, this was just to understand, right?
So Rx and Ry. And what about the reactions which are available in here? Dekho, Px, that is horizontal component, is passing from this prefix end. So this will not produce any moment. Jab bhi koi force ya reaction kisi point se pass karta hai, to us point par koi moment develop nahi hoga, kyunki lever arm zero hai. Aur yahan pe agar hum vertical component dekhen, to vertical component is passing here, right? To iski eccentricity x hai, is point se, this support A se, is vertical loading ki eccentricity kitni hai x, and this will try to rotate in which direction? Clockwise. Is tarah se clockwise direction mein ghumana chahega, to yahan par ek equal reaction aana chahiye. Kis direction mein aana chahiye? Anti-clockwise. So this is anti-clockwise, and this reaction is nothing but mz. This must be equal to mz. Kyon z hai? Kyunki ye moment z axis ke about hoga. Ye bhi samajhna zaruri aapko ki z axis ke about kyon hoga. Ye abhi main aapko bataunga. Dekhiye, jab loading y direction mein hai, right? To ye load idhar hai. To iske perpendicular jo axis hoga wo z hai, right? To jo rotation hoga ye z axis ke about hoga. Clear or not? ये z axis है, which is perpendicular to this board, क्योंकि board का horizontal x है और vertical y है, तो perpendicular to board will be z, और ये जो force है v sin theta, it will have tendency to rotate this body in this direction, which is about the z axis. जिस axis के about rotation होता है, उस moment about z axis, right? Moment about z axis. अब ये reactive moment है, तो action will be resisted by reaction. So reactive moment hai. So at fixed support, how many reactions are developed? Aap jara yahan pe dekhiye. At fixed support, how many reactions are developed? At fixed support, how many reactions are developed? So fixed support par aap log khud bata sakte hain. Number of reactions, number of external reactions. Bataiye, external reactions. Main yahan par likh deta hoon. Ye reaction hai. External है RE, तो कौन-कौन से number कितने हैं? First of all number are 3. कौन-कौन से हैं ये reaction? One is RX, other is RY, third is MZ. कोई भी two dimensional body अगर fixed support पे होगा, तो number of reactions which can develop, मतलब maximum number of reactions which can develop at the fixed support can be 3, अगर ये 2 dimensional है. हम अभी 2D के ही बात कर रहे हैं. We are only talking about the plane loading, मतलब XY plane में loading है, अभी Z direction में loading नहीं है, right? तो अभी Z की बात ही नहीं करते. We will take the 3D cases separately. But अब इसी का एक special case देख लीजिए, कि by chance अगर ये 1 dimensional load होता, सिर्फ vertical load, अगर horizontal load नहीं होता, if there is only vertical component of force and P cos theta becomes 0, तो vertical load will give vertical reaction and this will have tendency to move, तो it will give reactive moment. तो number of reaction will become how many? 2. And if it is the 2D loading, तो number of possible reactions can be 3. तो chances हैं कि maximum number of reactions at the fixed support can be 3. अब यहाँ पर एक बात मैं आपको बताता हूँ. देखिए, इस fixed support में अगर आप थोड़ा deeply इसको समझेंगे, तो इसका जो deflection होगा वो कैसा होगा? ये fix है, right? यहाँ पर load लगा हुआ था, vertical load था, right? And ये load यहाँ पर horizontal है, right? Vertical load component and horizontal load component. ये horizontal component of load है और ये vertical component of load है. They are the two different type of the loads, right? This is PY and this is PX. अब देखिए, इस लोड की वजह से दिस इज बी और ये एक्स है. आप बताइए, एक्स से बी तक क्या कोई बेंडिंग मोमेंट है? नहीं है, क्योंकि अगर राइट हैंड से अगर आप देखेंगे तो वहां पर कोई फोर्स नहीं है. फोर्स जो भी है वो एक्स और ए के बीच में है, राइट? तो फोर्स इज प्रेजेंट ओनली बिटवीन एक्स एंड ए. सो इसका जब डिफ्लेक्शन कर्व आप ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे,
तो डिफ्लेक्शन कर्व ऑफ दिस विल बी लाइक दिस, राइट। मैं आपको यहां पर इसका डिफ्लेक्शन कर्व बताता हूं, देयर विल बी डिफ्लेक्शन कर्व, यहां तक तो कर्व होगा, लेकिन इसके बाद ये एक स्ट्रेट लाइन होगा। क्यों होगा कर्व? क्योंकि यहां पर बेंडिंग मोमेंट है, यहां पर बेंडिंग है और ये फ्री फ्रॉम बेंडिंग है, तो इसमें कर्व होगा। लेकिन एक चीज ध्यान रखना है, क्योंकि ये फिक्स है और फिक्स होने के साथ साथ यहां पर रिएक्शन है, तो दिस रिएक्शन एम अबाउट द जेड एक्सिस एट ए विल नॉट परमिट रोटेशन। तो इसका मतलब है कि जो यहां पर टेंजेंट कर्व होगा, इस डिफ्लेक्टेड शेप का टेंजेंशियल कर्व होगा, वो यहां बिल्कुल हॉरिजॉन्टल होगा, टेंजेंट यहां हॉरिजॉन्टल, फिर धीरे धीरे टेंजेंट बढ़ेगी एंड देयर आफ्टर इट विल बिकम स्ट्रेट लाइन। तो ये तो हो गया रोटेशन कर्व। अब अगर हम यहां पर देखें ए पर, तो रिएक्शन भी है, आर एक्स एंड आर वाई आर ऑल्सो अवेलेबल। तो आर एक्स एंड आर वाई का इफेक्ट देखिए, डिफ्लेक्शन एट ए, आई एम टॉकिंग एट ए, एट ए डेल्टा इन एक्स डायरेक्शन विल बी हाउ मच, जीरो, क्योंकि रिएक्शन एट ए है। इफ दिस रिएक्शन इज सफिशियंट टू प्रिवेंट द मोशन इन एक्स डायरेक्शन, डेल्टा एट एक्स विल बी जीरो। एंड व्हाट अबाउट द डेल्टा इन वाई डायरेक्शन एट ए? इफ देयर इज सफिशियंट रिएक्शन आर वाई, इफ दिस आर वाई इज इक्वल टू पी वाई। देखो ये ध्यान रखना है, अगर समेशन ऑफ फोर्सेस इन एक्स डायरेक्शन जीरो है, समेशन ऑफ फोर्सेस इन वाई डायरेक्शन जीरो है, इसका मतलब कि उस डायरेक्शन में कोई भी मोशन नहीं होगा, रिजल्टेंट फोर्स ही जीरो है, अगर समेशन, और इसी समेशन के थ्रू ये रिएक्शन निकाला है। तो हम पहले से मान के चले हैं कि ये बॉडी स्टेबल है, इफ इट इज द स्टेबल बॉडी देयर विल नॉट बी मूवमेंट, दैट इज वाई डेल्टा वाई इज ऑल्सो जीरो, एंड नॉट ओनली दैट, समेशन ऑफ मोमेंट विल ऑल्सो बी जीरो, एंड दैट इज वाई कि हियर यू विल फाइंड कि देयर विल बी, व्हाट अबाउट द थीटा एट दिस पॉइंट, राइट, थीटा विच अबाउट विच एक्सिस, जेड एक्सिस, एट विच पॉइंट ए, हाउ मच, जीरो। तो जिस पॉइंट पर, जिस सपोर्ट पर रिएक्शन होगा, उस रिएक्शन की वजह से उस डायरेक्शन में रोटेशन या मूवमेंट नहीं होगा। यहां पर आर एक्स है तो डेल्टा एक्स जीरो है, आर वाई प्रेजेंट है तो डेल्टा वाई जीरो है, एम जेड प्रेजेंट है इसलिए थीटा जेड जीरो है। तो फिक्स सपोर्ट की वजह से there will not be any vertical displacement, there will not be any horizontal displacement, there will not be any angular displacement at fixed support A. तो fixed support की ये features हैं। ये जब मैं बात कर रहा हूं Rx, Ry, Mz, ये reactive moment है, ये moment reaction है, अभी bending moment से confusion मत होइए, ये reactive moment है। मैं bending moment और reactive moment में अंतर समझाऊंगा आपको, बहुत सारे students को ये पता ही नहीं होता है कि reactive moment अलग चीज है और bending moment अलग चीज है या same है। I will tell you कि things are going to be different। अब जैसे ये RY है, अब ये RY member के transverse direction में, क्या ये shear force है, क्या ये रिएक्शन है, क्या रिएक्शन और शियर फोर्स सेम है या डिफरेंट है। इसी तरह से आर एक्स, क्या ये एक्सियल फोर्स है, क्या ये नहीं है। तो वी नीड टू अंडरस्टैंड कि दीज आर गोइंग टू बी सेम और डिफरेंट, वी नीड टू अंडरस्टैंड, फॉर दिस यू हैव टू कीप द पेशेंस, राइट। तो ये हो गया डेल्टा एक्स, डेल्टा वाई, थीटा जेड, दैट इज द स्टोरी ऑफ ए फिक्स सपोर्ट, राइट। अब मैं आपको फिक्स सपोर्ट के बाद नेक्स्ट आपको दिखा रहा हूं, वी कैन गो इन टू द हिंज सपोर्ट, राइट। तो सेकेंड लेते हैं हम हिंज सपोर्ट। सो हिंज सपोर्ट के बारे में बात करते हैं हम, हिंज सपोर्ट, और इट इज ऑल्सो कॉल्ड, व्हाट इज कॉल्ड दिस, पिन सपोर्ट, दिस इज ऑल्सो कॉल्ड पिन सपोर्ट, राइट, हिंज सपोर्ट और पिन सपोर्ट। नॉर्मली हम लोगों ने देखा है कि हिंज सपोर्ट में कुछ इस तरह से, जैसे ये है हिंज, इस तरह से सपोर्ट होता है, दिस इज हिंज सपोर्ट, और लेट अस से कि ये बीम है, क्योंकि ये हिंज इट इज ए पिन, और पिन आपने इसमें इंसर्ट कर दिया, दिस कैन इजिली रोटेट, हाउएवर दिस कैन नॉट मूव इन एक्स एंड वाई डायरेक्शन, राइट। और इसके बाद भी कोई ना कोई सपोर्ट होगा, क्योंकि इसको स्टेबल करना है। तो लेट अस से कि मैं यहां पर भी एक हिंज सपोर्ट बना देता हूं, अभी हम दोनों साइड में ले लेते हैं और कोई एक लोडिंग ले लेते हैं इंक्लाइंड, क्योंकि टू डायमेंशनल लोडिंग लेना है। फॉर दिस इज पी, फॉर दिस इज थीटा, अगेन आई एम गोइंग टू टेक द सेम कंपोनेंट्स पी एक्स एंड पी वाई, फॉर दिस इज पी वाई,
and this is Px, right? Horizontal component and vertical component, Px and Py, right? So when I take the same thing, horizontal here is this and vertical here is this. So this is the one, this is the second, right? So when we have taken this horizontal and vertical component, so ab aap yahan par dekhiye, what will be the reactions? Tell me boys, aapko yahan par reactions dikha sakte hain. There will be vertical reaction. Yes, there will be vertical reaction, and this vertical reaction will be kya hoga bataiye zara. This vertical reaction will be, bataiye, aap bata sakte hain easily, kuch na kuch hoga py ka component. Exactly py ke barabar to nahi hoga kyunki yahan bhi kuch na kuch reaction aayega. In previous case other end was free, but in this case both there are the supports. So there will be certain vertical reaction, and that vertical reaction I will say here r y in y direction. There will be certain reaction. Ab iska direction left to right hoga ya right to left hoga, that is a different story, but according to this load px agar idhar hai to ho sakta hai isme right ho, but that is a sign convention, separate story. But there will be rx, there will be ry. Tell me boys, kya yahan par mz hoga? This is again a, this is again b at a. Tell me at a, tell me boys, kya delta x hoga? Bataiye, nahi hoga, zero, because r x hai. Kya delta y hoga? Nahi hoga, because r y is present. Kya theta about z axis hoga? Yes, this will not be zero. Theta about z axis will not be zero. At point a, theta a will exist. Agar aap isko load kar kar ke dekhoge, iska jo elastic curve hoga, ye elastic curve kuch aisa aayega. To yahan par theta a, which is nothing but theta about the z axis, this theta z or theta a will exist, it will not be zero. To yahan par jo tangent hoga is deflected curve ka, wo horizontal nahi hoga. That was the case of the fixed support. Na yahan par zero hoga. Here also if you draw a tangent, then also you will find theta b, right? Ek point dhyan rakhna hai, only for our purpose of examination, matlab purpose of study, itna jyada deflection dikha rakha hai. Otherwise visual examination se ye deflection visible nahi hai. If a simply supported beam is loaded with a concentrated load and load is within the elastic limit, you will not be able to find by visual examination, you will not be able to find, or you will not be able to observe the deflection, right? However, deflection occurs, slope occurs, but that theta and that delta you cannot perceive by visual examination, because this deflection and it is very small. इसी तरह प्रीवियस केस में भी जो हमने डिफ्लेक्टेड कर्व ड्रॉ किया था फिक्स सपोर्ट में, वो भी एक एग्जैगरेटेड व्यू था. That much deflection never happens. यहां तो देख करके लगता है कि ये 10 डिग्री तक होगा. It may not be 10 degree, it may be 0 point something degree, point point के आसपास होगा, 0.01, 0.02, like that, because it is in elastic condition. So this is just for the understanding. So tell me boys, at hinge support, how many number of reactions are there? Number of reactions, I hope that you can tell me. Number of reactions, how many number of reactions at support? 2. What are these two reactions? Rx and Ry. Clear? Rx and Ry. Rx will be responsible for what? Rx will be responsible for axial force. Ry will be responsible for shear force. And Ry also will be responsible for bending moment at any point. तो जो भी ट्रांसवर्स कंपोनेंट ऑफ फोर्स होता है, दैट ट्रांसवर्स कंपोनेंट फोर्स विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर शियर फोर्स एंड बेंडिंग मोमेंट इन द बीम. वी विल फाइंड दिस शियर फोर्स बेंडिंग मोमेंट लेटर. अभी तो ये रिएक्शंस हैं, इस रिएक्शन की वजह से किसी भी सेक्शन पर, लेट अस से दिस सेक्शन, फिर हम देखेंगे कि हाउ मच इज शियर फोर्स, हाउ मच इज बेंडिंग मोमेंट, हाउ मच इज एक्सियल फोर्स. तो एक्सियल फोर्स विल बी बिकॉज ऑफ आर एक्स, and shear force will be because of ry, and bending moment will be again because of ry. Bending moment hamesha perpendicular force into along the length eccentricity of that force, ya fir force multiplied by eccentricity perpendicular to force, that is the common thing. To ye ho gaya hamara second. तो अभी हमने दो तरह के रिएक्शंस देखे, अब हम थर्ड रिएक्शन देखते हैं, थर्ड टाइप का सपोर्ट देखते हैं. अभी हमने दो तरह के सपोर्ट देखे. थर्ड सपोर्ट है,
I am always talking. In every case, जब तक कि मैं कहूँ नहीं, every case it means two dimensional, it means plane structure, it means 2D loading and loading is in XY plane. तो it is the roller support. देखिए, students कई बार roller, rocker और simple support में confused हो जाते हैं. Actually, behavior of roller support, behavior of rocker support and behavior of the simple support is same, but प्रैक्टिकली वो तीनों अलग अलग है. आज मैं आपको पहली बार बताऊंगा, हो सकता है आपने पहले बुक्स में ना पढ़ा हो कि तीनों अलग अलग होते हैं, हालांकि तीनों की कंडीशन सिमिलर है. राइट, तो रोलर सपोर्ट, रोलर सपोर्ट को बहुत ही रफ लैंग्वेज में लोग बोल देते हैं सिंपल सपोर्ट, और बोल देते हैं क्या बोल देते हैं रॉकर सपोर्ट, लेकिन एक्चुअली ये तीनों अलग अलग है. पहले मैं रोलर की बात करता हूं. अब दूसरा एंड तो हमने हिंज देखा है, इसको हम नहीं अभी टच करते, इस एंड को हम रोलर में बदल देते हैं. अब रोलर को आप ऐसे दिखा सकते हो, दिस इज वन वे, या फिर रोलर सिर्फ आप ऐसे भी दिखा सकते हैं. राइट, ओनली दिस इज ऑल्सो द रोलर, दिस इज ऑल्सो द रोलर, आइदर दिस इज रोलर और दिस इज रोलर. राइट, दिस इज द रोलर. और जब भी हम रोलर की बात करते हैं, हम मान के चलते हैं कि फ्रिक्शन इज नेग्लिजिबल, इट परमिट्स हॉरिजॉन्टल मूवमेंट. अब यहां पर देखिए, अगर हम यहां पर इंक्लाइंड फोर्स लगाते हैं, If I apply the force P, which will have both the components in y direction as well as in x direction, if I take the y component of force as well as if I take the x component of force, अगर हम y direction में force लेकर के चलते हैं and अगर हम x direction में force लेकर के चलते हैं, right? तो इस x और इस y direction के component की वजह से अगर हम A पर reaction निकालें, this is A, which is our support under consideration. तो बताइए, will there be vertical reaction or not? I'm sure you will find it. तो this vertical reaction will occur? Yes. Ry will be there. Will there be Rx? No. Will there be any moment? No. क्यों? क्योंकि this roller support permits rotation. This roller support permits horizontal movement. And we consider friction is negligible. So, in this case, there is only one reaction. It means, Tell me, delta x will be 0 or not? At A की बात करिए, हम B की तो बात ही नहीं करते. At A, delta x will be 0 or not? Yes, गलत. Delta x will not be 0. क्यों? क्योंकि horizontal movement is allowed. Delta y will be 0 or not? Yes, delta y will be 0. Theta about z axis at A will be 0 or not? Theta will not be 0. क्यों? क्योंकि there can be rotation. तो delta 0 होगा किस direction में? सिर्फ in the direction of reaction. जिस डायरेक्शन में रिएक्शन होता है उसी डायरेक्शन में सिर्फ डिस्प्लेसमेंट जीरो होता है. जिस डायरेक्शन में रिएक्शन होगा उसी डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा. राइट, तो नंबर ऑफ रिएक्शंस आप बताइए. टेल मी बॉयज, हाउ मेनी नंबर ऑफ रिएक्शंस आर देयर? आई होप दैट यू कैन टेल मी नंबर ऑफ रिएक्शंस हियर. दिस, अब आपको रिएक्शंस बताना है मुझे. इसमें एट सपोर्ट ए नंबर ऑफ रिएक्शंस, नंबर ऑफ reactions, right? How many number of reactions at A, at support A is equal to number of reactions is equal to 1. What is that? R y, right? Rx 0 and Mx 0. So only Ry. एक point यहां पर बहुत समझने वाला है, वो आपको ये समझना है कि जब हम इसमें लोड लगाते हैं तो जो रिएक्शन है हमेशा वो परपेंडिकुलर टू प्लेन होता है. अगर मान लीजिए कि ये रोलर इंक्लाइंड होता, मैं आपको एक ना इंक्लाइंड प्लेन पर रोलर बना करके दिखाता हूं, इसको हटा करके एक इंक्लाइंड प्लेन पर रोलर बना के दिखाता हूं. राइट, तो इंक्लाइंड प्लेन पर अगर हम रोलर बनाते हैं, इंक्लाइंड प्लेन, राइट, दिस इज इंक्लाइंड प्लेन, दिस इज नॉट हॉरिजॉन्टल, और यहां पर एक रोलर है, दिस इज रोलर लाइक दिस. मेंबर कैसा भी हो, मेंबर हॉरिजॉन्टल हो या फिर इंक्लाइंड हो, डजेंट मैटर, मेंबर को मैं हॉरिजॉन्टल ले लेता हूं ताकि आपको कंफर्म पता रहे. एंड इफ दिस हैज द लोडिंग, राइट, टेल मी बॉयज, यहां पर रिएक्शन किस डायरेक्शन में होगा? द रिएक्शन अवेलेबल हियर विल बी परपेंडिकुलर, सॉरी, द रिएक्शन अवेलेबल विल बी हियर perpendicular to the reaction here available will be perpendicular to the plane. अब perpendicular to the plane ये होगा, this is the direction of the plane,
normal to the plane. This is the direction normal to the plane. So this reaction is this. तब आप इसको R Y तो नहीं कह सकते क्योंकि it is not in Y. But this can be R, right? This R is at 90 degree from the plane. This is 90 degree. तो ये हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी कोई roller होगा, there will be only one reaction at roller. And that reaction will be perpendicular to the plane of roller. This is perpendicular to the plane of roller. Perpendicular to the plane of roller. Chahe loading kisi bhi direction mein ho. Lekin jo reaction hoga, wo hamesha roller plane ke perpendicular hoga. Ab iske do component aap resolve kar le, x aur y wo alag cheez hai. Lekin ek independent reaction hai aur wo hai R. This is the only R which is perpendicular to the plane of roller. तो रोलर सपोर्ट प्रिवेंट्स द मूवमेंट ओनली इन परपेंडिकुलर डायरेक्शन टू द प्लेन. ये प्लेन है, इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मूवमेंट प्रिवेंटेड है बिकॉज रिएक्शन इज अवेलेबल. अदरवाइज इन द रिमेनिंग डायरेक्शंस देयर इज नो रिएक्शन. सो दैट इज व्हाई डेल्टा एक्स एंड डेल्टा वाई, डेल्टा एक्स वाज जीरो एंड मोमेंट वाज जीरो. तो यहां पर हमेशा मोमेंट जीरो होता है बिकॉज दिस फ्री रोटेशन इज अलाउड, राइट. अब मैं इसको फिर से आपको डिलीट करके कुछ और आगे चलता हूं. रोलर के बाद रोकर सपोर्ट. अब मैं आपको दिखाता हूं रोकर सपोर्ट, राइट. रोलर एंड रोकर, रोकर सपोर्ट को कैसे दिखाते हैं, दिस इज अगेन द डिस्कशन हियर, राइट. सो सी दिस रोकर सपोर्ट, दिस इज नंबर 4, आर ओ सी के ई आर, रोकर सपोर्ट. कई लोगों ने देखा होगा और किसी किसी को हो सकता पहली बार सुन रहे हो. इस रॉकर सपोर्ट में ऐसा होता है, राइट. दिस इज द सपोर्ट और मान लीजिए कि दिस इज द बीम और ये रखा हुआ है प्लेन पर, दिस इज द प्लेन, राइट. ये सॉलिड है रॉकर सपोर्ट. इसको मैं प्रैक्टिकल, इन सभी के प्रैक्टिकल भी आपको दिखाऊंगा. अंतर क्या है रोलर एंड रॉकर में आप लोग बता सकते हैं मुझे. कैन यू टेल मी हाउ मेनी रिएक्शंस विल बी हियर? एक रिएक्शन होगा सिर्फ. किस डायरेक्शन में? वाई डायरेक्शन में, आर वाई. एंड व्हाट अबाउट हियर? आर एक्स जीरो होगा. व्हाट अबाउट द एम जेड? जीरो होगा एट सपोर्ट ए. क्यों? क्योंकि अगेन वी कंसीडर द फ्रिक्शन इज नेग्लिजिबल. इसका मतलब स्लाइडिंग हो सकती है यहां पर. इसका मतलब है ये पूरा ऐसे घूम सकता है. कई बार देखा होगा कुछ इस तरह की चेयर होती है, लोग ऐसे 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 फ्रंट एंड बैक उसको झूमते रहते हैं. उसमें रॉकर होगा, ऐसे ऐसे वो मूव करता रहता है. सो मोमेंट इज परमिटेड एंड हॉरिजॉन्टल स्लाइडिंग इज परमिटेड एंड आर वाई इज देयर. दिस वर्टिकल मूवमेंट और परपेंडिकुलर, इसीलिए रॉकर सपोर्ट एंड रोलर सपोर्ट का बिहेवियर एक जैसा है. सो हियर ऑल्सो नंबर ऑफ रिएक्शन इज हाउ मच? 1 एक्सटर्नल रिएक्शन और ये कौन सा है? आर वाई. And it is same as perpendicular to plane of rocker. Plane of rocker, right? तो बिल्कुल ये roller की जगह है. इसीलिए confused नहीं होना अगर question में दे दिया जाए roller support या rocker support या simple support, तो एक ही है. अब simple support की बात करते हैं हम. पांचवें support ले लेते हैं हम, simple support, right? Simple support number 5. Simple support. नंबर 5 सिंपल सपोर्ट. आप लोग कई सारे बीम्स को देखेंगे कि वो सिंपली जैसे ये है, फिक्स है और ये एक प्लेन है और ऐसे ही प्लेन पर रखा हुआ है, राइट. न यहां पर हिंज है, न यहां पर रोलर है, न यहां पर फिक्स है, बट दिस कैन मूव इट सिंपली और ये रोटेट भी हो सकता है क्योंकि ये बहुत जरा सा कॉन्टेक्ट पॉइंट है, फ्रिक्शनलेस है. तो ये सिंपल सपोर्ट कहलाता है. सिंपल सपोर्ट. आप जितने भी फ्लाईओवर्स बने हैं, आप दिल्ली में भी देखा होगा, बाकी जगह भी, गर्डर है, बीच में कॉलम है. मेट्रो के देखिए जरा, तो वो जो ऊपर वाला गर्डर मतलब बीम, कॉलम पे सिर्फ ऐसे ही रखा हुआ है. तो यह सिंपल सपोर्ट है. वहां पर ज्वाइंटेड नहीं है, फिक्स नहीं है, हिंज भी नहीं है, रोलर भी नहीं है. यह सिंपल सपोर्ट है. So this is most commonly used in bridges, right? और खास करके जो heavy beams है वहां पर वो होता है. Friction होता है
बट एनालिसिस के लिए हम नेग्लेक्ट करके चलते हैं, इसीलिए यहां पर हॉरिजॉन्टल रिएक्शन को जीरो लेके चलते हैं। हम दो चीजें एनालिसिस में लेकर के अभी चल रहे हैं, एक तो जब तक कि ना बोला जाए तब तक सेल्फ वेट को हम इग्नोर करेंगे, और जब तक ना बोला जाए तब तक फ्रिक्शनल फोर्सेस को इग्नोर करेंगे। अब देखो रोलर में और रॉकर या फिर सिंपल सपोर्ट में एक थोड़ा सा डिफरेंस है। रोलर परमिट्स रोटेशन, तो जो कॉन्टेक्ट सरफेस पर फ्रिक्शन होगा वो रोलिंग फ्रिक्शन होगा, और रॉकर एज वेल एज सिंपल सपोर्ट में स्लाइडिंग होगा, तो जो फ्रिक्शन होगा वो स्लाइडिंग फ्रिक्शन होगा। प्रैक्टिकली स्लाइडिंग फ्रिक्शन इज मोर देन दी रोलिंग फ्रिक्शन, इसीलिए तो सारे व्हीकल्स जितने व्हील्स हैं उनको रोलिंग बनाया जाता है, स्लाइडिंग नहीं बनाया जाता, क्योंकि रोलिंग फ्रिक्शन इज ऑलवेज लेस देन स्लाइडिंग फ्रिक्शन, तो ज्यादा स्टेबिलिटी देते हैं। तो स्टेबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से इस तरह का जो ये कंपोनेंट है ये रोलर से बेटर है, अदरवाइज रिएक्शन इसमें एक ही है। तो इसमें कहां पर रिएक्शन आ रहा है, किस डायरेक्शन में रिएक्शन है, टेल मी बॉयज, आई होप दैट यू कैन फाइंड द रिएक्शन। यस, दिस रिएक्शन इज इन वर्टिकल डायरेक्शन, दिस इज रिएक्शन, एंड दिस इज नथिंग बट आर वाई, दिस इज ए, दिस इज बी, मैं ए ले रहा हूं पॉइंट और रिएक्शन अंडर कंसिडरेशन, दैट इज सपोर्ट अंडर कंसिडरेशन आर वाई। तो यहां पर डेल्टा एक्स जीरो होगा या नहीं होगा, डेल्टा एक्स विल नॉट बी जीरो, क्योंकि हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट अलाउड है। किस तरह का हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट, ये भले ही हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट ना होने दे, लेकिन अगर ये फ्री होता तो ये तो अलाउ कर ही रहा है ना, अगर टेम्परेचर को चेंज कर दें, थर्मल एक्सपेंशन हो, तो ये अलाउ करेगा कि नहीं करेगा, करेगा, इस डायरेक्शन में करेगा। अगर इसको हम लोड अप्लाई कर दें वर्टिकल डायरेक्शन में, तो इसमें थीटा आएगा कि नहीं आएगा, इस पॉइंट पर थीटा आएगा, तो थीटा ऑल्सो विल नॉट बी, थीटा अबाउट जेड एक्सिस ऑल्सो विल नॉट बी जीरो, क्या जीरो होगा, डेल्टा वाई, विल इट बी जीरो और नॉट, यस डेल्टा वाई विल बी जीरो। तो दोस्तों आप हमेशा ध्यान रखिए कि सपोर्ट में जिस डायरेक्शन में रिएक्शन है उस पर्टिकुलर डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा, क्योंकि वो रिएक्शन आया ही इसलिए है कि दैट रिएक्शन विल प्रिवेंट द डिस्प्लेसमेंट। इस डिस्प्लेसमेंट को कहा जाता है रिजिड बॉडी डिस्प्लेसमेंट, मतलब बॉडी विल नॉट मूव सब्सटेंशियली, राइट। अब एक और सपोर्ट बच जाता, अब आप देखिए ये सिंपल सपोर्ट है, तो रोलर रॉकर और सिंपल, क्या एनालिसिस पॉइंट ऑफ व्यू से ये सेम नहीं है, तीनों दे आर सेम, इसीलिए कई जगह बुक्स में लिख देते हैं रोलर सपोर्ट ऑब्लिक रॉकर सपोर्ट ऑब्लिक सिंपल सपोर्ट, दे आर सेम, क्योंकि तीनों में सिर्फ एक ही रिएक्शन है, दैट इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन ऑफ रोलर और रोकर और परपेंडिकुलर टू द प्लेन ऑफ द सिंपल सपोर्ट, राइट। देयर इज नो रिएक्टिव मोमेंट, देयर इज नो एक्सियल काइंड ऑफ द रिएक्शन, देयर इज ओनली ट्रांसवर्स रिएक्शन। तो ये हमें ध्यान रखना है कि दिस इज दिस। तो ये अभी मैंने तीन बताए हैं, आपको लगता है कि और भी हो सकते हैं नंबर ऑफ रिएक्शंस, यस, एक सपोर्ट में और बताता हूं जो कई सारी बुक्स में ये नहीं मिलेगा बट इट इज देयर, और मैं आपको ये सपोर्ट बता रहा हूं कुछ इस तरह का, कि मान लीजिए ये वर्टिकल मेंबर है, ना भी वर्टिकल हो तो भी चलेगा, और ये दूसरा एंड है, और यहां पर दोनों साइड में रोलर है, और दोनों रोलर किसी प्लेन के अंदर गाइडेड हैं, ये प्लेन है और ऊपर भी प्लेन है, मतलब अपवर्ड भी मूवमेंट अलाउड नहीं है और रोटेशन भी अलाउड नहीं होगा, क्योंकि दिस इज सफिशियंट, अगर मैं इसको देख लूं तो दिस इज सफिशियंट बिग इनफ ताकि रोटेशन ना हो, क्योंकि जो इसका इसका जो अरेंजमेंट है वो ऐसा है, अगर यहां पर हम फोर्स लगा दें इस डायरेक्शन में वाइज, तो दिस एंटायर फ्रेम आप देखोगे कि ये कुछ ऐसे यहां पर आ जाएगा और ये बॉडी यहां पर चली जाएगी, मूव कर जाएगा, राइट। और अगर इसमें एक्सियल फोर्स नहीं है तो देयर विल नॉट बी एक्सियल फोर्स, डेल्टा एक्स होगा या नहीं होगा, तो डेल्टा एक्स हियर विल नॉट बी जीरो, एंड देयरफॉर आर एक्स मस्ट बी हाउ मच, जीरो। लेकिन व्हाट अबाउट दी वर्टिकल, अगर वर्टिकल इसमें फोर्स होता,
अगर वर्टिकल होगा तो फिर ये इस तरह से आएगा इसका डिफ्लेक्शन. तो अगर वर्टिकल फोर्स होता तो वर्टिकल रिएक्शन आएगा आर वाई, बिकॉज वी आर टेकिंग द टू डायमेंशनल लोडिंग. दिस इज फोर्स इन एक्स डायरेक्शन, दिस इज फोर्स इन वाई डायरेक्शन, एंड अंडर कंसिडरेशन इज दिस राइट हियर द सपोर्ट. अंडर कंसिडरेशन इज ए राइट, ए सपोर्ट अंडर कंसिडरेशन है. तो रिएक्शन इन वर्टिकल डायरेक्शन होगा. बट वट अबाउट आर एक्स, जीरो है. एंड वट अबाउट द मोमेंट, वाई इज विल देयर बी मोमेंट, ये होगा या नहीं होगा बताइए, जरा सोचिए फिर बताइए. दिस गाइडेड रोलर विल नॉट परमिट रोटेशन, क्योंकि ऊपर और नीचे दोनों तरीके से बॉन्डेड है. आपने अपने घरों में अगर स्लाइडिंग विंडो देखी हो तो आप स्लाइडिंग विंडो को सिर्फ हॉरिजॉन्टल मूव कर सकते हैं, उसको रोटेट नहीं कर सकते. आपने शटर देखा होगा दरवाजे का, किसी भी शॉप का जाएंगे ना, शॉप में शटर होता है, तो उस शटर को सिर्फ आप इस डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं, या हॉरिजॉन्टल है तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में शटर मूव कर सकते हैं, क्योंकि दोनों साइड से वो गाइडेड है. तो दिस इज द काइंड ऑफ अरेंजमेंट, इट डज नॉट अलाउ रोटेशन. इसका मतलब रिएक्शन विल बी देयर इन द जेड डायरेक्शन. यस, तो ये मोमेंट रिएक्शन होगा, ये मोमेंट रिएक्शन होगा. इसका मतलब है नंबर ऑफ रिएक्शन यहां पर कितने हैं, टू. व्हाट आर दोज, आर वाई एंड एम जेड. तो नंबर ऑफ रिएक्शंस आर हियर टू. तो ये कहलाता है डबल रोलर सपोर्ट, डबल रोलर सपोर्ट, डबल रोलर सपोर्ट. इसी को कहते हैं गाइडेड रोलर सपोर्ट, गाइडेड रोलर सपोर्ट सपोर्ट. इसी को कहते हैं स्लीव सपोर्ट, स्लीव सपोर्ट. तो आप ध्यान रखिए इस तरह के भी कुछ रेयरली केसेस में सपोर्ट मिल जाते हैं. तो जब भी इस तरह का कोई सपोर्ट दिया होगा आपके एनालिसिस में किसी बीम या फ्रेम में, देयर विल बी मैक्सिमम टू रिएक्शंस डेवलप्ड. वन कैन बी मोमेंट, अदर कैन बी रिएक्शन इफ देयर इज मोमेंट. अब मैं इसी को फिर से आ जाता हूं यहीं पर. अगर यहां पर रिएक्टिव मोमेंट है, टेल मी बॉयज, विल देयर बी एनी स्लोप हियर आफ्टर लोडिंग. तो ये जो डिफ्लेक्टेड शेप होगा ना, ये यहां पर कॉन्वेक्स स्टार्ट होगा. यहां के जो टेंजेंट है, दैट टेंजेंट विल बी हॉरिजॉन्टल, एंड हियर द थीटा विल बी हाउ मच, जीरो राइट. यहां पर जैसे था ना थीटा जीरो, यहां पर भी देखिए टेंजेंशियल स्टार्ट हो रहा है कर्व, तो यहां भी थीटा क्या है, जीरो, क्योंकि यहां पर भी एम था, यहां पर भी एम है. सो इफ देयर इज मोमेंट अवेलेबल, रिएक्टिव मोमेंट अवेलेबल, देन थीटा एट दैट पॉइंट मींस एंगुलर रोटेशन एट दैट पॉइंट विल बी जीरो. इट मींस इलास्टिक कर्व विल स्टार्ट टेंजेंशियली टू द मेंबर. ये ध्यान रखना है आपको. तो अब यहां पर मैंने पांच तरह के सपोर्ट आपको दिखाए. इन पांचों तरह के सपोर्ट्स को अगर मैं आपको समराइज करूं, तो जरा आप यहां पर आ जाइए, समराइज करके देखते हैं हम यहां पर राइट. देखिए राइट, तो हियर दी सपोर्ट्स आई कैन शो यू हियर, आपको बेहतर तरीके से यहां दिखाता हूं. ये देखिए, दिस इज फिक्स सपोर्ट राइट, दिस इज फिक्स सपोर्ट. इसको यहां से हम ले सकते हैं, दिस इज फिक्स सपोर्ट. यहां पर क्या होगा, अगर लोडिंग इंक्लाइंड है इस तरह से, टू डायमेंशनल लोडिंग है, तो आर एक्स होगा, आर वाई होगा, एंड रिएक्टिव मोमेंट भी होगा, क्लियर, एम भी होगा. दिस इज मोमेंट अबाउट जेड एक्सिस. अभी मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा कि जेड के अबाउट क्यों है, क्योंकि कई स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन हो रहा होगा कि ये एक्स और वाई प्लेन में है तो जेड के अबाउट क्यों है. आई विल एक्सप्लेन. ये हिंज है, देखो इस केस में यहां पर स्लोप नहीं होगा, डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा, नाइदर इन एक्स डायरेक्शन नॉर इन वाई डायरेक्शन नॉर थीटा, बट दिस इज द हिंज सपोर्ट. इन हिंज सपोर्ट देयर इज वर्टिकल रिएक्शन, देयर मे बी हॉरिजॉन्टल रिएक्शन, बट व्हाट अबाउट द मोमेंट, मोमेंट विल बी जीरो. सो देयर आर ओनली आर एक्स एंड आर वाई, दिस इज आर एक्स, दिस इज आर वाई, देयर आर ओनली दीज टू. हिंज सपोर्ट का आप अगर प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देखना चाहते हैं, दिस इज द बेस्ट. दीज टू चिल्ड्रन कैन एंजॉय इन सीसॉ, बट दे कैन नॉट मूव इन एक्स डायरेक्शन, दे कैन नॉट मूव इन वाई डायरेक्शन एट दिस सपोर्ट. यहां पर आर एक्स एंड आर वाई होगा, बट देयर विल नॉट बी मोमेंट राइट. सो दिस इज द हिंज, दिस इज फिक्स. रोलर इज दिस, आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन कि देयर इज ओनली वन रिएक्शन ऑन द बीम, द रिएक्शन इज अपवर्ड,
दिस रिएक्शन कम्स टू द ग्राउंड, ये जिस सपोर्ट जो सपोर्ट जहां भी रखा हुआ है तो वो ग्राउंड में इसका इक्वल रिएक्शन जाता है। यहां पर हर जगह ये केस ऐसा ही होता है, हर जगह इसका इक्वल रिएक्शन नीचे ग्राउंड में जाएगा। इसी रोलर को अगर हम प्रैक्टिकली देखें तो देखो जरा, ये प्रैक्टिकली देयर विल बी ओनली वन रिएक्शन इन दिस डायरेक्शन, राइट, एंड दे आर बैलेंसिंग, सो दैट इज वाई दिस इज देयर इज ओनली वर्टिकल रिएक्शन। दिस इज रोकर, रॉकर सपोर्ट मैंने आपको बताया था कि बिहेवियर इज सेम, यहां पर ये रोल कर सकता है बट दिस कैन ओनली मूव लाइक दिस, सो दिस इज रोलर सपोर्ट, रॉकर सपोर्ट, राइट। मैं जब बात कर रहा था आपसे कि गाइडेड रोलर, तो ये देखो शटर, दिस शटर कैन मूव ओनली इन दिस डायरेक्शन, अगर इसको हॉरिजॉन्टल ले लें तो दिस कैन मूव ओनली इन एक्स डायरेक्शन, वर्टिकल लेंगे तो इट कैन ओनली मूव इन वाई डायरेक्शन, दिस विल नॉट परमिट रोटेशन, दिस विल नॉट परमिट द डिस्प्लेसमेंट इन ट्रांसवर्स डायरेक्शन, तो दिस इज काइंड ऑफ द डबल रोलर सपोर्ट, राइट। फिक्स सपोर्ट का अगर आपको एग्जाम्पल देने से, आप प्रैक्टिकली देखें, आप जा प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल का मतलब कि एक्चुअल फील्ड में कैसा होता है, ये फिक्स बीम है, जरा देखिए यहां पर आपको कलर में कौन सा लूं जो आपको दिख जाए, कलर दिख जाए, रेड दिख जाएगा, नहीं दिखेगा, ब्लैक दिख जाएगा, तो ये देखिए ये फिक्स बीम है, वर्टिकल आरसीसी बीम है, हॉरिजॉन्टल स्टील बीम है, और इसको रिविटिंग से, बोल्टिंग से या फिर कैसे भी करके आप परमानेंटली फिक्स कर दीजिए, सो दैट यू कैन ट्रांसफर लोड फ्रॉम दिस टू दिस, और यहां पर एक रिएक्टिव मोमेंट होगा, हियर नाइदर डेल्टा एक्स नॉर डेल्टा वाई नॉर थीटा, नथिंग विल अकर। तो ये हो गया फिक्स सपोर्ट का एग्जाम्पल। ये सिडनी में ब्रिज है ये, राइट, सिडनी का ये ब्रिज है, ओपेरा हाउस अगर देखा हो सिडनी में, राइट, और वहां पर ये सिडनी के ब्रिज में, उस ब्रिज पूरा का पूरा ब्रिज ये ट्रस्ड है, ट्रस्ड ब्रिज में ये देखिए ये क्या है, आई कैन शो यू, द कलर इज नॉट विजिबल आई थिंक, आई कैन शो यू हियर दिस रेड कलर, तो ये देखो ये जो है हिंज सपोर्ट है, एक्चुअल हिंज सपोर्ट, नॉर्मली यूज्ड इन ट्रसेस, इट्स कॉमनली यूज्ड इन ट्रसेस, दिस इज कॉमनली यूज्ड इन आरसीसी बीम्स एंड स्टील बीम्स, कॉलम्स एंड बीम्स जॉइंट्स, राइट, ये कॉमनली ट्रसेस में यूज होता है स्टील स्ट्रक्चर में। ये है रोलर, दिस इज रोलर, आप देखिए ये रोलर रखा हुआ, आई डोंट नो वेदर इट इज विजिबल और नॉट, बट दिस इज रोलर, नीचे रोलर रखा हुआ, ट्रस के केस में वन एंड कैन बी हिंज्ड, अदर एंड कैन बी रोलर। रोलर का एडवांटेज ये होता है कि व्हेन देयर इज थर्मल चेंज, इफ द टेम्परेचर इज चेंजिंग, ड्यू टू चेंज इन टेम्परेचर रोलर विल परमिट द मूवमेंट, राइट, रोलर विल परमिट द मूवमेंट, राइट, रोलर विल परमिट द मूवमेंट, राइट, फॉर थर्मल चेंज रोलर विल परमिट द मूवमेंट, राइट। हियर ये आप देख रहे हैं ना, यहां पर ये हिंज था, राइट, दिस वॉज हिंज एंड दिस इज फिक्स्ड, राइट, दिस इज रोलर। अब ये रोकर है, रॉकर सपोर्ट देखिए, रॉकर सपोर्ट बिल्कुल जैसा हमने देखा था कि दिस कैन मूव लाइक दिस, ये सिंपल सपोर्ट है, सिंपल सपोर्ट, जैसे मैंने बताया था, जैसे कि जितने भी हमारे फ्लाईओवर्स हैं वहां पर ये हॉरिजॉन्टल बीम गर्डर है, ये वर्टिकल कॉलम है, और सिंपली बीम पर कॉलम रखा हुआ है, ऐसे ही ये सिंपली सपोर्टेड है, सो दिस इज सिंपल सपोर्ट। तो ये प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स हैं जो हम एक्चुअल देखते हैं फील्ड में या ग्राउंड में, राइट। तो इसके पीछे वाले में गए तो ये हो गया फिक्स, कितने नंबर ऑफ रिएक्शंस, थ्री, हिंज नंबर ऑफ पॉसिबल रिएक्शंस, टू, अगेन हिंज, एंड व्हाट इज दिस, 2D और 3D, 2D, एंड रोलर वन, रोलर वन, रॉकर वन, राइट, गाइडेड रोलर हाउ मेनी, टू, गाइडेड रोलर मतलब दोनों सब डबल रोलर स्लीव, तो उसमें टू। तो ये है एक्सटर्नल सपोर्ट्स, जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ दी सपोर्ट्स विच आर यूज्ड इन बीम्स। अब जरा इन्हीं सपोर्ट्स को यूज करके हम देख सकते हैं कि बीम्स कितनी हो सकती है, राइट, सो वी कैन सी द बीम्स, राइट, लेट अस सी हियर, वन एंड फिक्स्ड, अदर एंड फ्री, दिस इज फ्री एंड, दिस वन इज फ्री एंड, दिस इज फिक्स्ड एंड, एंड व्हाट इज दिस बीम, हाउ मेनी नंबर ऑफ रिएक्शंस, अगर 2D लोड लगा दें, 2D लोडिंग, टू डायमेंशनल, तो हाउ मेनी नंबर ऑफ रिएक्शंस, टेल मी एट फिक्स सपोर्ट हाउ मेनी, ये ए ले लो या बी ले लो, एट ए हाउ मेनी नंबर ऑफ रिएक्शंस, थ्री, एट बी हाउ मेनी नंबर ऑफ रिएक्शंस, जीरो,
free end but no reaction. And what are those reactions? Here you know, Rx, Ry, Mz. ठीक है, अब यहां पर आ जाइए. This is simply supported beam. This was fixed beam. One end, other end free. इसको कहते हैं cantilever. This is cantilever. Fixed at one end, free at the other end. This is cantilever beam. If one end is hinged, other end is also hinged. या फिर other end is roller. इसको roller में convert कर लीजिए. It will become determinate. So other end is roller. या तो एक hinge, एक roller. या फिर दोनों हिंज हो, लोडिंग सिर्फ वर्टिकल हो, तो भी सिंपली सपोर्टेड बीम कहते हैं. दिस इज सिंपली सपोर्टेड. वन एंड इज हिंज, अदर इज रोलर. तो इफ देयर इज 2D लोडिंग हियर, 2D राइट, द लोड इज पी, तो यहां पर नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने होंगे? दिस इज ए, दिस इज बी. ए पर कितने हैं बताइए? एट ए नंबर ऑफ रिएक्शंस 2, एट बी कितने हैं नंबर ऑफ रिएक्शंस 1. यहां पर यह है और यहां पर यह दोनों है, राइट और नॉट? तो नंबर ऑफ रिएक्शंस आर हियर 3, राइट. अगर ये भी हिंज होता तो नंबर ऑफ रिएक्शन विल बिकम 2+2. इफ दिस इज हिंज, दिस इज रोलर, 2+1. इफ बोथ आर हिंज, 2+2. तो हिंज पर 2 हो सकते हैं मैक्सिमम. नाउ लेट अस से हियर, दिस इज आल्सो रोलर, दिस इज हिंज, राइट. एंड इफ आई अप्लाई, दिस इज कॉल्ड, ये सिंपली सपोर्टेड है, दिस इज कैंटिलीवर, दिस इज कॉल्ड ओवर हैंगिंग बीम. Overhanging beam. This support is A. This support is B. Number of reactions at A. बताइए. 2. If the load is 2D, 2 reactions at A. And how many reactions at B? 1. Total number of reactions? 3. As long as number of reactions are 3 or less than 3, we can easily find all the reactions by using equations of equilibrium. If this beam, all these three beams are stable and they are in equilibrium, then summation of forces in x direction should be 0. So equation of equilibrium kya hote hain? Summation of forces in x direction 0, summation of forces in y direction 0, and summation of all the moments about z axis 0. Ye three equations of equilibrium hai. Equilibrium मतलब स्टेबल. तो अगर नंबर ऑफ रिएक्शंस 3 होंगे, अगर नंबर ऑफ रिएक्शंस आर 3, तो हम इन सभी रिएक्शंस को निकाल सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं यूजिंग दीज 3. अब यहां पर आ जाइए, दिस इज हिंज, दिस इज रोलर, राइट, एंड दिस इज आल्सो रोलर. ठीक है, एक हिंज ले लेते हैं और एक मिनिमम वन हिंज इज टेकन बिकॉज स्टेबिलिटी के लिए. अगर तीनों को रोलर कर दें क्या हो जाएगा? हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ फोर्स विल नॉट बी पॉसिबल टू रेजिस्ट, इसलिए हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, बॉडी विल बिकम अनस्टेबल. तो स्टेबिलिटी देने के लिए मिनिमम वन हॉरिजॉन्टल रिएक्शन इज रिक्वायर्ड. या तो आप फिक्स करके दीजिए या हिंज करके दीजिए. सो वन ऑफ दी सपोर्ट्स हैज टू बी आइदर फिक्स्ड और हिंज्ड, देन ओनली यू विल बी एबल टू प्रोवाइड. या फिर कुछ ऐसा अरेंजमेंट करो कि हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट रुक जाए. जैसे कि हम कुछ ऐसे दे सकते हैं कि वर्टिकल सपोर्ट दे करके इस तरह से रोलर दे दे, मतलब वर्टिकल सपोर्ट है और यहां पर रोलर दे दे, तो भी हो सकता है कि हम ना हॉरिजॉन्टल मूवमेंट प्रिवेंट कर दें. बट इसको थोड़ा बाद में डिस्कस करेंगे, इट इज गेटिंग टू मेनी थिंग्स टुगेदर, तो कंफ्यूजन ना हो आपको, राइट. तो यह हो गया आपका, हम बात कर रहे थे, इसको पीछे लाते हैं ये. तो दिस इज दी थिंग. तो इसमें नंबर ऑफ रिएक्शंस बताइए जरा. इन दिस केस टेल मी बॉयज, हाउ मेनी नंबर ऑफ रिएक्शंस विल बी हियर? नंबर ऑफ रिएक्शंस विल बी हाउ मेनी? यस, यू कैन टेल मी. दिस इज ए, दिस इज बी, दिस इज सी. ए पर कितने नंबर ऑफ रिएक्शंस हैं? मैक्सिमम 2. बी पर नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने हैं? अगर रोलर है तो 1, हिंज होगा तो 2. एंड नंबर ऑफ सी पर, इफ इट इज ए रोलर, 1. कितने रिएक्शंस हैं? 4. नंबर ऑफ रिएक्शंस आर 4, बट टू डायमेंशनल बॉडीज में इक्वेशंस ऑफ इक्विलिब्रियम कितने हैं हमारे पास? मैक्सिमम 3 हैं. इफ यू हैव 3 रिएक्शंस एंड यू हैव द, इफ यू हैव 3 इक्वेशंस एंड यू हैव द मोर देन 3 रिएक्शंस, यू कैन नॉट फाइंड यूजिंग इक्वेशंस ऑफ इक्विलिब्रियम. एक इक्वेशन इनसफिशियंट है, मतलब डेफिशियंट है. चार, देर आर 4 रिएक्शंस एंड देर आर ओनली 3 इक्वेशंस. So one equation is insufficient, means one equation is deficient.
If number of reactions are more than available equations of equilibrium, we cannot find using the equilibrium conditions alone. Such structures are called indeterminate. Indeterminate का मतलब है हम इनके reactions, equations, equilibrium से नहीं निकाल सकते. ऐसे केसेस को आपको कैलकुलेट करने के लिए एडिशनल इक्वेशंस की जरूरत पड़ेगी और वहां पर या तो आपको स्लोप इक्वेशन या डिफ्लेक्शन इक्वेशन या इन सब चीजों की जरूरत पड़ेगी. उनको इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर्स कहते हैं. अब आप यहां पर आ जाइए फिक्स में. राइट तो फिक्स केस में नंबर ऑफ रिएक्शन दिस इज ए दिस इज बी. तो नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने होंगे मैक्सिमम इफ इट इज द 2D लोडिंग. तो मैक्सिमम 3 रिएक्शंस एट ए एंड मैक्सिमम हाउ मेनी रिएक्शंस एट बी. यस 3. यस तो टोटल 6. और यहां पर कितने इक्वेशंस हैं 3. सो 6 रिएक्शंस 3 इक्वेशंस. कैन यू फाइंड? नो. तो दिस इज आल्सो इनडिटर्मिनेट. मैकेनिकल के सिलेबस में और स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में सिविल के सिलेबस में डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर्स हैं जिनको आप सिंपली इक्वेशंस ऑफ इक्विलिब्रियम लगा करके कैलकुलेट कर सकते हैं, रिएक्शंस कैलकुलेट कर सकते हैं. एक बार आपने एक्सटर्नल रिएक्शंस निकाल लिए, मैं हमेशा लिख रहा हूं एक्सटर्नल रिएक्शंस, हमेशा लिख रहा हूं कि ये सब एक्सटर्नल रिएक्शंस है, एक्सटर्नल रिएक्शंस है, ये एक्सटर्नल रिएक्शंस है. वंस यू कैलकुलेट इन द एक्सटर्नल रिएक्शंस, उसके बाद आपको फिर इंटरनल रिएक्शन निकालने पड़ेंगे. वही इंटरनल रिएक्शन होते हैं शियर फोर्स, बेंडिंग मोमेंट, एक्सियल फोर्स एंड सो ऑन. तो एक्सटर्नल रिएक्शन निकालना पहले जरूरी होता है. एक्सटर्नल रिएक्शन निकालने के लिए हमें इक्वेशंस ऑफ इक्विलिब्रियम की जरूरत पड़ेगी. दीज आर द 3 इक्वेशंस ऑफ इक्विलिब्रियम. यहां पर हमने अभी अभी एक बीम और मैं यहां पर लेता हूं जिसको कहते हैं प्रॉप कैंटिलीवर. राइट तो प्रॉप कैंटिलीवर को मैं दिखा सकता हूं यहां पर. राइट आई कैन शो यू प्रॉप कैंटिलीवर ऑल्सो. देखिए तो प्रॉप कैंटिलीवर भी यहां पर आप बना सकते हैं. दिस इज ए कैंटिलीवर फिक्स एट वन एंड एंड रोलर एट द अदर एंड. राइट इफ इट इज 2D लोडिंग दिस इज प्रॉप्ड कैंटिलीवर. बता सकते हैं नंबर ऑफ पॉसिबल रिएक्शन एट सपोर्ट ए 1, 2, 3 दिस इज एट ए एंड हाउ मेनी एट दिस सपोर्ट 1. तो नंबर ऑफ रिएक्शंस 3+1, 4. इक्वेशंस ऑफ इक्विलिब्रियम कितने हैं सिग्मा एफ एक्स 0, सिग्मा एफ वाई 0 एंड सिग्मा एम जेड 0, 3. तो इक्वेशंस ऑफ इक्विलिब्रियम है इक्वेशंस कितने हैं 3, रिएक्शंस कितने हैं 4. इफ रिएक्शंस आर ग्रेटर देन द इक्वेशंस इट इज कॉल्ड इनडिटर्मिनेट. इनडिटर्मिनेट तो इसको अभी मैं बाद में बात करूंगा, इसको इनडिटर्मिनेट कहते हैं. वी विल टॉक अबाउट दिस. सो दिस इज द टाइप ऑफ द बीम्स एंड टाइप ऑफ द सपोर्ट्स. राइट अगर हम इसी में हम देख लें कि व्हाट आर द डिफरेंट काइंड्स ऑफ द लोड्स, तो लोड भी देख सकते हैं. देखो सिंपली सपोर्टेड, सिंपली सपोर्टेड में नॉर्मली 1 hinge 1 roller होना चाहिए. दोनों रोलर दे देते हैं तो सिर्फ वर्टिकल लोड है तो दोनों रोलर चल जाएगा, बट जरा भी इंक्लाइंड होगा तो बोथ रोलर विल बिकम अनस्टेबल. राइट सो दिस इज पॉइंट लोड, वर्टिकल लोड और पॉइंट लोड. सो दिस इज हियर पॉइंट लोड, इसको पॉइंट लोड कहते हैं. पॉइंट लोड ये भी पॉइंट लोड से बस 2 है तो इसको कहते हैं कॉन्सेंट्रेटेड लोड्स. कॉन्सेंट्रेटेड लोड्स, पॉइंट लोड एंड कॉन्सेंट्रेटेड लोड्स आर सिमिलर बट नंबर ऑफ लोड्स आर मोर देन 1 तो वी कैन से कॉन्सेंट्रेटेड लोड्स. फिर इसको कंटिन्यूअस लोडिंग भी कह सकते. दिस इज कॉल्ड UDL, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड. राइट यूनिफॉर्म इंटेंसिटी. दिस इज कॉल्ड यूनिफॉर्मली वेरिएबल लोड. ट्राइंगुलर लोडिंग होगी, 0 एट वन एंड, मैक्सिमम एट द अदर एंड एंड स्ट्रेट लाइन. सो दिस इज कॉल्ड यूनिफॉर्मली वेरिएबल लोड. दिस इज कॉल्ड ट्रेपीजॉइडल लोड. ट्रेपीजॉइडल ये भी वेरिएशन, इसका भी यूनिफॉर्म है वेरिएशन लेकिन
जी इट इज नॉट जीरो एट वन एंड। तो इसको एनालिसिस करने के लिए आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, एक यूवीएल बन जाएगा और ये यूडीएल बन जाएगा। तो इस तरह से दो पार्ट में एनालिसिस कर सकते हैं, इसको इस तरह से विजुअलाइज करके इसका इफेक्ट देख सकते हैं। बाकी तो लोडिंग कैन बी पैराबोलिक ऑल्सो, राइट? इफ दिस इज द बीम, दिस इज बीम, दिस कैन बी अ पैराबोलिक लोड, इट कैन बी क्यूबिक पैराबोलिक लोड। और फिर अभी तो ये सिर्फ वर्टिकल फोर्स दिखा रहे हैं, बहुत अलग अलग तरह के लोड्स होते हैं, मोमेंट भी अप्लाई कर सकते हैं, एक्सेंट्रिक लोड भी अप्लाई कर सकते हैं। सो दिस इज द जनरल एंड कॉमन थिंग। सो वी हैव डिस्कस्ड टिल नाउ द डिफरेंट काइंड ऑफ द, वी हैव डिस्कस्ड द डिफरेंट काइंड्स ऑफ द लोड्स एंड वी हैव डिस्कस्ड लाइक स्ट्रक्चर्स, राइट? दोस्तों अभी तक हम बात कर रहे थे टू डायमेंशनल सपोर्ट्स की, मतलब लोडिंग इज इन एक्स वाई प्लेन या 2D। अब हम बात करते हैं 3D सपोर्ट्स की, मतलब सपोर्ट तो वही है, फिक्स, हिंज, रोलर, बट लोडिंग 3D है। 3D के केस में कितने रिएक्शंस होंगे ये आपको जानना है, हालांकि रेयर चांसेस की एग्जाम में ऐसा पूछा जाएगा, बट फॉर द पर्पज ऑफ नॉलेज आप इसको सीख लीजिए, क्योंकि कभी कभी किसी किसी केस में बाई चांस जरूरत पड़ जाती है। तो 3D सपोर्ट्स में अगर हम करें, थ्री डायमेंशनल सपोर्ट्स, तो फिक्स सपोर्ट है, मान लीजिए ये दिस इज फिक्स सपोर्ट, राइट? इन दिस फिक्स सपोर्ट हाउ मेनी रिएक्शंस विल डेवलप, दिस इज ए, दिस इज बी इज फ्री एंड ए इज फिक्स, दिस इज फिक्स्ड, फिक्स सपोर्ट, हाउ मेनी रिएक्शंस विल डेवलप। आपको पहले ये जानना है कि एक्स वाई जेड, दिस इज दी 3D प्लेन, आपको मैंने दिखाया है यहां पर, दिस इज ए बीम, राइट? और इसको मैं दिखा सकता हूं, जैसे दिस इज एक्स डायरेक्शन, दिस इज वाई डायरेक्शन, जस्ट अंडरस्टैंड, और इसके पैरेलल दिस इज जेड डायरेक्शन, दिस इज एक्स वाई एंड जेड डायरेक्शन। आपको ये चीजें समझनी है, एक्स वाई एंड जेड डायरेक्शन। अब एक्स वाई एंड जेड अगर है तो व्हाट काइंड ऑफ द लोडिंग कैन हैपन हियर। मान लीजिए कि ये फिक्स है, दिस इज फिक्स सपोर्ट, राइट? और हम इधर से देख रहे हैं, दिस इज एक्स डायरेक्शन एक्स, दिस इज वाई डायरेक्शन एंड दिस इज जेड डायरेक्शन। नाउ देयर कैन बी वन रिएक्शन इन एक्स डायरेक्शन, देयर कैन बी वन रिएक्शन इन वाई डायरेक्शन। तो इसमें जो रिएक्शन है आर एक्स भी आ सकता है, विच विल प्रिवेंट मूवमेंट इन एक्स डायरेक्शन, आर वाई विच विल प्रिवेंट द मूवमेंट इन वाई डायरेक्शन। ये तो हमने वैसे भी देखा है, आर एक्स आर वाई वी हैव ऑलरेडी सीन, राइट? बस इसको मैं यहां पर विजुअलाइज करा रहा हूं 3D में। बट देयर कैन बी रिएक्शन इन जेड डायरेक्शन ऑल्सो, आर जेड, ठीक है? तो देयर कैन बी थ्री लीनियर रिएक्शन एट दिस सपोर्ट। अगर ये 3D लोडिंग है तो नंबर ऑफ टोटल एक्सटर्नल रिएक्शन विल बी हियर, हाउ मेनी? आप इन टोटल रिएक्शन को दो तरह से देख सकते हैं, लीनियर एंड एंगुलर। तो लीनियर रिएक्शन में आर एक्स हो सकता है, आर वाई हो सकता है, आर जेड हो सकता है। इसी तरह से एंगुलर रिएक्शंस में भी देर आर थ्री पॉसिबिलिटीज। व्हाट? देयर कैन बी मोमेंट अबाउट एक्स एक्सिस, तो मैं कुछ ऐसे दिखा दूं कि इस तरह से एक मोमेंट हो सकता है, दिस कैन बी मोमेंट अबाउट एक्स एक्सिस, दिस कैन बी मोमेंट अबाउट वाई एक्सिस। डायरेक्शन क्लॉक या एंटी क्लॉक वो चिंता मत करिए, अभी आप सिर्फ समझिए मोमेंट अबाउट वाई एक्सिस, देयर कैन बी मोमेंट अबाउट जेड एक्सिस, राइट? तो देयर कैन बी थ्री डिफरेंट काइंड्स ऑफ द मोमेंट्स, एम एक्स, एम वाई, एम जेड, राइट? तो टोटल नंबर ऑफ एक्सटर्नल रिएक्शंस एट द फिक्स सपोर्ट विल बी 6। अब जरा इनमें से आप अगर सोचें तो जो आर एक्स है, दिस आर एक्स विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर, दिस विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर एक्सियल फोर्स, क्योंकि ये एक्सियल डायरेक्शन में जाएगा।
RY will be responsible for vertical shear force. This will be shear force in vertical direction. RZ will be responsible. क्योंकि RZ transverse है, section के parallel है, RY भी section के parallel है. So which are the parallel to the section? मतलब section तो समझ रहे हैं ना? This is the section. ये vertical और ये पूरा section है plane. This is the plane section. तो parallel to the plane is shear force. तो RZ also will be responsible for shear force. तो this is horizontal shear force. This is vertical shear force. This is axial force. अब जैसे M पे आते हैं. Here we, I will say there are six reactions. और यहां पर मैं थोड़ा इसको हटा देता हूं. तो this is moment in about the x-x axis. देखो, कोई भी x is longitudinal direction. Agree boys or not? X is longitudinal direction. तो ये centroid से अगर पास कर रहा है, ये CG है, तो इसको कहते हैं सेंट्रोइडल एक्सिस, राइट? लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस इज सेंट्रोइडल एक्सिस. इसके अबाउट अगर कोई मोमेंट होगा तो दिस विल हैव टेंडेंसी टू रोटेट अबाउट एक्स एक्स. इफ देयर इज अ मोमेंट अबाउट एक्स एक्स एंड दिस इज फिक्स्ड, सो दिस सपोर्ट विल नॉट अलाउ टू रोटेट एट दिस पॉइंट. तो सपोर्ट एट ए विल नॉट परमिट द रोटेशन, राइट? तो इसलिए आर एक्स डेवलप हो रहा है. ये सभी एक्स ए पर ही बात कर रहे हैं हम. मैंने दिखाया भले ही इस एंड पर है, क्योंकि थोड़ा इस साइड से विजुलाइज करना आसान है. तो आर एक्स विल बी विच टाइप ऑफ द मोमेंट, टॉर्सनल मोमेंट या बेंडिंग मोमेंट? सोचिए जरा, 10 सेकंड टाइम दे रहा हूं. क्योंकि दिस एम एक्स इज कॉजिंग रोटेशन अबाउट लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस. तो अगर ये शाफ्ट होता तो शाफ्ट ऐसे घूमने लगता, टॉर्क. तो दिस एम एक्स इज नथिंग बट टॉर्सनल मोमेंट. दिस इज नथिंग बट टॉर्सनल मोमेंट. अब आप जरा आ जाइए जेड जेड को. पहले जेड जेड को देखिए ये जेड जेड इज ट्रांसवर्स एक्सिस. लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है एक्स, ट्रांसवर्स वर्टिकल ट्रांसवर्स एक्सिस है वाई, हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स एक्सिस है जेड. तो जेड जेड के अबाउट ये जो वर्टिकल प्लेन है, ये इस तरह से जेड के अबाउट भी तो रोटेट हो सकता है, और इसका रोटेशन फिक्स सपोर्ट पर नहीं होगा. तो फिक्स सपोर्ट पर इसको रोकने के लिए रिएक्शन होगा. दैट रिएक्शन इज विच रिएक्शन? मोमेंट अबाउट जेड. तो एमजेड क्या है? बेंडिंग मोमेंट, राइट? दिस इज द टॉर्सनल मोमेंट, दिस इज बेंडिंग मोमेंट रिएक्शन. और ये रिएक्टिव मोमेंट किस के अबाउट है? दिस इज अबाउट हॉरिजॉन्टल. दिस इज हॉरिजॉन्टल और नॉट हॉरिजॉन्टल है ये जेड जेड. अबाउट हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स एक्सिस. दिस इज अबाउट हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स एक्सिस. अब इसी तरह से बच जाता है एम वाई. तो ऐसा भी तो हो सकता है कि दिस वर्टिकल प्लेन रोटेट्स इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन अबाउट वाई वाई. तो अबाउट वाई वाई अगर रोटेट करने की कोशिश करेगा, यहां पर रिएक्शन आएगा. तो दिस इज ऑल्सो बेंडिंग मोमेंट. ये किस प्लेन में है? अबाउट वर्टिकल ट्रांसवर्स एक्सिस. क्योंकि ट्रांसवर्स एक्सिस दो हैं, वन इज वाई वाई, अदर इज जेड जेड. तो ट्रांसवर्स एक्सिस के अबाउट अगर प्लेन रोटेट करने की कोशिश करें तो वो बेंडिंग है. अगर हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट अगर प्लेन रोटेट करने की कोशिश करें तो वो टॉर्क है, ट्विस्टिंग है. तो आप देखिए, जो ये सिक्स रिएक्शंस डेवलप होंगे एट फिक्स सपोर्ट, इनमें से थ्री लीनियर एंड थ्री एंगुलर. और थ्री लीनियर रिएक्शंस विल बी रिस्पॉन्सिबल, वन रिएक्शन विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर एक्सियल फोर्स, रिमेनिंग टू फॉर द शियर. बट शियर का डायरेक्शन अलग अलग है, वन इज इन वर्टिकल डायरेक्शन, अदर इज इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, राइट? इसी तरह से बेंडिंग, तो एंगुलर रिएक्शंस जो होंगे रोटेशनल रिएक्शंस, उनमें से एक टॉर्सनल होगा और दो बेंडिंग मोमेंट. तो बेंडिंग मोमेंट भी अलग अलग प्लेन में है. देखो, अगर इस तरह से लोडिंग लगाओगे वर्टिकल, तो वर्टिकल प्लेन में बेंडिंग होगी, और एक्सिस उसका कहां होगा? हॉरिजॉन्टल. क्योंकि जिस एक्सिस के अबाउट रोटेशन ऑफ प्लेन होता है उसी एक्सिस के अबाउट मोमेंट लिया जाता है. मोमेंट अबाउट जेड एक्सिस, मतलब कि जेड एक्सिस के अबाउट रोटेशन हो रहा है. क्लियर? तो ये हो गया 3D. अब यहां पर एक चीज ध्यान दीजिए, इस 3D केस में, राइट? इस 3D केस में टोटल नंबर ऑफ एक्सटर्नल रिएक्शन आर 6, और सिक्स डिस्प्लेसमेंट एट फिक्स सपोर्ट. सो एट
fixed support, all the displacements will be prevented. Delta X nahi hoga, delta Y nahi hoga, delta Z nahi hoga, theta X nahi hoga, theta Y again will be zero, theta Z again will be zero. Ye jab six displacements components zero honge, iska matlab displacement is zero to net force is zero. So summation of force in x direction kitna hoga? Zero. Summation of force in y direction kitna hoga? Zero. Summation of force in z direction kitna hoga? Zero. Isi tarah se summation of moment about x axis kitna hoga? Zero. Summation of moments about y axis kitna hoga? Zero. Summation of moment about z axis kitna hoga? Zero. So we have total six number of equations also. So equilibrium equations bhi 6 hai and reactions bhi hamare paas 6 hai. To agar sirf 3D loading hai aur sirf ek hi support hai fix, to ye cantilever hai determinate, but total number of reactions kitne hai? 6. Kya hum 6 reaction nikal sakte hai? Yes, using all these 3 plus 3, using all these 6 equations we can find all. Sigma fx aap use karoge to rx nikal jayega, sigma fz 0 karenge तो RZ निकल जाएगा, सिग्मा MX 0 करेंगे तो MX निकल जाएगा, and so on. So you can use these external, you can find those external reactions by using these equilibrium conditions, right? तो ये था fixed support. अब जरा आते हैं 3D hinge support. 3D hinge support में, right? 3D hinge में, hinge तो वही है, loading 3D हो गया, right? अब आप सोच रहे होंगे कि 3D लोडिंग कैसे दिखाएंगे, तो बड़ा आसान है, राइट? जैसे ये बीम है, पता चला कि बीम में कोई एक लेटरल डायरेक्शन से भी लोड लग रहा है, इस तरह से ये जेड डायरेक्शन में हो गया, P इन जेड डायरेक्शन, P इज आल्सो अवेलेबल इन Y डायरेक्शन, P इज आल्सो अवेलेबल इन X डायरेक्शन, तो ये 3D लोडिंग हो गया, PX PY PZ ऑल आर अवेलेबल. सो if this is a hinge support, is जैसे कि हमने देखा था अभी हावर्ड्स ब्रिज में, वो सिडनी के हावर्ड्स ब्रिज में देखा था ना, ट्रस में उसका जो सपोर्ट था ना वो 3D था, तो 3D सपोर्ट हो गया. तो 3D हिंज में नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने होंगे, टेल मी बॉयज? आर एक्स होगा, यस. आर वाई होगा, यस. आर जेड होगा, यस. बट व्हाट अबाउट दी एम एक्स एम वाई एम जेड? This hinge is permitting rotation. इस direction में भी permit कर रहा है, इस direction में भी permit कर रहा है, और ऐसे भी कर रहा है. So this permits rotation in every direction. So here number of external reactions are only 3. तो these number of reactions, इसका मतलब axial force and shear forces होंगे, but bending moment नहीं होगा इस joint पर. तो torsional moment and bending moment here will be how much? 0. तो torsional moment is 0 and bending moment दोनों horizontal and vertical also 0. So there is only this which is called RX, RY, RZ, right? So this is something which is the case of 3D hinge. Ab ek last lete hain hum 3D roller. Roller chahe 3D ho chahe 2D ho, hamesha ek hi reaction rahega usme, aur that reaction will be always in the plane of loading, matlab perpendicular to the plane of roller, right? अगर ये लोड है तो रिएक्शन विल बी ओनली वन, एक्सटर्नल रिएक्शन इज ओनली वन, एंड दिस इज ऑलवेज, दिस इज ऑलवेज परपेंडिकुलर टू प्लेन ऑफ लोडिंग, या प्लेन ऑफ रोलर बोलो ज्यादा अच्छा है, प्लेन ऑफ रोलर, राइट? तो 3D फिक्स सपोर्ट, 6 पॉसिबल रिएक्शंस, 3D हिंज सपोर्ट, 3 पॉसिबल रिएक्शंस, 3D रोलर सपोर्ट, 1 पॉसिबल रिएक्शन, राइट? अगर डबल रोलर होगा तो जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट अलाउड है उस डायरेक्शन में रिएक्शन 0 होगा, तो देयर विल बी 2 रिएक्शंस, बट थर्ड विल बी हॉरिजॉन्टल रिएक्शन 0, एंड MX MY MZ तीनों आ सकते हैं. तो वो डिपेंड करता है कि हमने गाइडिंग कैसे की. इफ ओनली वी परमिट ओनली इन वन डायरेक्शन, तो उस डायरेक्शन का डेल्टा आकर होगा, एंड इन दैट डायरेक्शन रिएक्शन विल बिकम 0, एंड सो ऑन. तो ये जितने भी हम बात कर रहे थे, ये कर रहे थे सपोर्ट. सपोर्ट का मतलब क्या है? या तो ग्राउंड पे रखा है, या फिर बीम कॉलम पे रखी है और कॉलम ग्राउंड पे रखा हुआ है.
So there is a support. These are called external support. Lekin if you take the two members और दोनों को joint कर दो, तो ये कहलाएगा internal joint. This is internal joints. ये external supports हैं. तो internal joints को भी जरा देख लेते हैं before we move to the next thing. So we can just see the internal joints, right? अभी तो हम external support की बात कर रहे थे. Actually shear force bending moment अगर आपको समझना है तो internal joint को समझना जरूरी है. Internal joints, internal joints मतलब जैसे मैं आपको इस तरह से बताता हूं, ये fixed support है और ये hinge support है. What about this point? ये है rigid joint, rigid joint. ठीक है, this is A, this is B, this is C. B is what? Rigid joint, built-in joint. ये internal है, ये बाहर से कहीं से supported नहीं है. दो member यहाँ पर जुड़े हुए हैं. ये beam में भी हो सकते हैं, जैसे ये fixed beam इधर और ये एक beam है और इसको belt कर दिया दूसरे बीम से, ये सेकंड बीम है और यहां पर इसको आपने कोई भी सपोर्ट दे दिया. मैंने यहां पर इसको रोलर बना दिया. इट कैन बी हिंज आल्सो, इट कैन बी रोलर आल्सो. दोनों का मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम हो सकता है, डिफरेंट हो सकता है, नॉट ए प्रॉब्लम. बट इट इज ए बी ए सी. तो बी इज व्हाट? बी इज हियर रिजिड ज्वाइंट, रिजिड ज्वाइंट. अब मैं आपको टू डायमेंशनल केस डील करूंगा, इंटरनल ज्वाइंट्स 2D या फिर प्लेन लोडिंग. प्लेन लोडिंग टू डायमेंशनल या प्लेन लोडिंग. 3D को भूल जाइए, एनालिसिस हमारे ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से या एनालिसिस में एग्जाम में 3D नहीं आता. इट इज टू डिफिकल्ट टू एनालाइज इन दैट स्मॉल टाइम. तो 2D केसेस ही हमें पढ़ना है. अब 2D पर ही फोकस करेंगे. तो टू डायमेंशनल, अब ये दो है. अगर मैं यहां पर इस तरह से कोई लोड लगा दूं जिसमें हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल कंपोनेंट्स दोनों हो, राइट, या यहां पर इस तरह से मैं लोड लगा दूं जिसमें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट दोनों हो, फिर आपसे पूछूं कि इस ज्वाइंट बी पर कितने इंटरनल रिएक्शंस हैं, इस ज्वाइंट बी पर कितने इंटरनल रिएक्शंस हैं, तो आप यहां पर कैलकुलेट कर सकते हैं. उन्हीं को मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर इंटरनल ज्वाइंट है तो इंटरनल रिएक्शंस कितने होंगे. अब आप देखो, पहले तो एक्सटर्नल रिएक्शन आप समझ लो. यहां पर होगा R इन वाई डायरेक्शन, R इन एक्स डायरेक्शन, मोमेंट इन अबाउट जेड एक्सिस. तो क्या ले लें इसको, R1, इसको R1 ले लू या RX ले लें, चलो RY ही लेते हैं जो हमने पहले लिया था. RY, RX एंड MZ, राइट. बट थोड़ा सा मुझे यहां पे चेंज करना पड़ेगा, R की बजाय RX की बजाय, इजी करने के लिए. दिस इज, जरा एक मिनट रुकिए, आई कैन टेक दिस, क्योंकि उधर भी दिखाना है मुझे. तो आई कैन टेक दिस एज R2 और एक्स की डायरेक्शन में 1, वाई की डायरेक्शन में 2 और ये एम की डायरेक्शन में एक ले लिया हमने M1. यहां पर भी एक होगा, हियर R1 R2 और इसको ले लेते हैं R3. तो टोटल रिएक्शन कितने हैं, 1, 2, 3 एंड 4. वैसे तो ये इंडिटर्मिनेट है. इंडिटर्मिनेट बीम डिफिकल्ट है एनालिसिस करना, बट कोई बात नहीं. अब मैं इस सेक्शन की बात कर रहा हूं, बीबी की. तो जब फ्री बॉडी डायग्राम आप देखोगे 1 और 2 का, इधर सेम इसमें भी कर सकते हैं, अभी इसको भी मैं ले लूंगा एग्जाम्पल में. तो फ्री बॉडी डायग्राम आप देखिए, 1 बॉडी नंबर 1. व्हाट इज द फ्री बॉडी नंबर 1, राइट? फ्री बॉडी नंबर 1 क्या होगा, देयर इज वर्टिकल रिएक्शन हियर R2, देयर इज हॉरिजॉन्टल रिएक्शन हियर R1, देयर इज मोमेंट हियर M1, ठीक है. एंड बी पॉइंट है ये. अब आप जरा इस बी पर, एक्स एक्स पर राइट साइड में देखिए, इफ देयर इज R1
तो यहां पर एक हॉरिजॉन्टल होगा ना एफ इन एक्स डायरेक्शन, जैसे ये आर टू है तो यहां पर एक डाउनवर्ड होगा एफ इन वाई डायरेक्शन, जैसे ये रिएक्शन है एम वन तो इसको रजिस्टर करने को यहां पर होगा एम अबाउट जेड एक्सिस। अब आप सही जगह पहुंच गए, ये है शियर फोर्स, ये है एक्सियल फोर्स और ये है बेंडिंग मोमेंट। एम जेड इज बेंडिंग मोमेंट, अब ये सैगिंग है या हॉगिंग है वो हम बाद में देखेंगे। ये है एक्सियल फोर्स और ये है शियर फोर्स। टेंजेंशियल फोर्स मैंने हमेशा आपको पहले लेक्चर में भी बताया था, शियर फोर्स, बेंडिंग मोमेंट, एक्सियल फोर्सेस आर इंटरनल फोर्सेस। यहां पर ये इंटरनल है, ये इंटरनल नहीं है, ये एक्सटर्नल रिएक्शंस है। एक्सटर्नल रिएक्शंस आर रिस्पॉन्सिबल टू प्रोड्यूस इंटरनल फोर्सेस, दिस आर वन इज कॉजिंग एफएक्स, तो एफएक्स इज द एक्सियल फोर्स, एम जेड इज बेंडिंग मोमेंट। जब भी हम बेंडिंग मोमेंट की बात करेंगे उसको सैगिंग या हॉगिंग बोलेंगे, जब भी हम रिएक्टिव मोमेंट की बात करेंगे तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज बोलेंगे। ये रिएक्टिव मोमेंट क्या है M1, दिस इज एंटी क्लॉकवाइज, दिस बेंडिंग मोमेंट इज व्हाट, हॉगिंग और सैगिंग। बेंडिंग मोमेंट इंटरनल को हम बेंडिंग मोमेंट कहते हैं, एक्सटर्नल को रिएक्टिव मोमेंट करते हैं। हालांकि फिर वहीं पर आ जाइए, जैसे कि हमने पहले दिन फोर्स में किया था, एक्सटर्नल मस्ट बी इक्वल टू इंटरनल क्योंकि समेशन ऑफ फोर्सेस इज जीरो, इट इज स्टेबल, तो मैग्नीट्यूड वाले वाइज ये दोनों सेम होंगे बट उनका सिग्निफिकेंस थोड़ा डिफरेंट है। तो ये बेंडिंग मोमेंट इज एट एक्स एक्स, जेड एक्सिस के अबाउट है बट बेंडिंग मोमेंट एट एक्स एक्स, सेक्शन एक्स एक्स है एंड दैट अबाउट इज द जेड जेड डायरेक्शन, प्लेन जो है ना न्यूट्रल एक्सिस जेड जेड है, तो इसको बोलते हैं बेंडिंग मोमेंट, इसको बोलते हैं एक्सियल फोर्स। इसको इसी तरह से अगर हम राइट फ्री बॉडी डायग्राम देखेंगे तो एग्जैक्टली इसका मिरर इमेज बन जाएगा, इसका अगर हम राइट साइड का फ्री बॉडी डायग्राम देख लेंगे तो बिल्कुल मिरर इमेज बन जाएगा। आई कैन शो यू दैट मिरर इमेज, मैं यहीं पर बना के दिखा देता हूं इसका राइट साइड का मिरर इमेज, देखिए राइट। तो राइट फ्री बॉडी अगर आप देखते हैं, जैसे ये राइट फ्री बॉडी है और मैंने यहां पर ये हिंज ले रखा था, ये है सेक्शन एक्स एक्स, ये बी है राइट, ए बी सी, तो इसको ये डाउन है तो इधर ये अप होगा और ये हॉरिजॉन्टल इस डायरेक्शन में होगा, दिस इज एफ एक्स, दिस इज एफ वाई, और अगर ये इधर रिएक्शन बेंडिंग मोमेंट इसका रिएक्शन इधर अपोजिट होगा, अगर ये क्लॉक है तो ये एंटी क्लॉक होगा, बट ये भी हॉगिंग है, ये भी हॉगिंग है, दिस इज ऑल्सो हॉगिंग, दिस इज ऑल्सो हॉगिंग, दिस इज ऑल्सो शियर फोर्स, दिस इज ऑल्सो सेम शियर फोर्स, इनका दोनों का ये शियर फोर्स का इस शियर फोर्स का एक ही साइन कन्वेंशन है, इस बेंडिंग मोमेंट इस बेंडिंग मोमेंट का एक ही साइन कन्वेंशन है राइट। एंड एक्सियल फोर्स, दिस इज ऑल्सो कंप्रेसिव, दिस इज ऑल्सो कंप्रेसिव, इसका मतलब जो दोनों बीम्स का जो ज्वाइंट था उसमें एक्सियल फोर्स कंप्रेशन दिख रहा है, शियर फोर्स ये एफ वाई दिख रहा है, बेंडिंग मोमेंट एम दिखाई दे रहा है। इसी तरह से हम यहां पर देख सकते हैं, और जब यहां पर बेंडिंग मोमेंट होगा या एक्सियल फोर्स होगा या शियर फोर्स होगा तो दिस बीम विल प्रोड्यूस स्ट्रेसेस, शियर फोर्स शियर स्ट्रेस देगा, बेंडिंग मोमेंट बेंडिंग स्ट्रेसेस देगा, एक्सियल फोर्स एक्सियल स्ट्रेस देगा, और बेंडिंग मोमेंट और एक्सियल फोर्स का इंपैक्ट एक ही प्लेन पर है इसलिए दोज विल गेट एडेड एलजेब्राइकली, वो हमने फर्स्ट लेक्चर में सीखा था। शियर का इफेक्ट अलग डायरेक्शन में है, प्लेन वही है लेकिन डायरेक्शन अलग है, शियर का इफेक्ट टेंजेंशियल है और बेंडिंग का इफेक्ट परपेंडिकुलर है प्लेन के, तो बेंडिंग प्लस एक्सियल विल बी एलजेब्राइक सम और शियर विल बी इन डिफरेंट प्लेन राइट। तो इस प्लेन में बेंडिंग नॉर्मल और शियर दोनों आ जाएंगे। अब यहां पर जरा देख लेते हैं जस्ट फॉर दी अंडरस्टैंडिंग, इसको हटा देते हैं राइट। इस बीम को देखिए, इस बीम को अगर हम देखते हैं राइट, सो दिस इज, अब बी पर अगर आप फ्री बॉडी डायग्राम इसको भी थोड़ा दो पार्ट में देख लें, एक इस पोर्शन को देख लेते हैं नीचे वाले पोर्शन को और एक हॉरिजॉन्टल पोर्शन को देख लेते हैं सेपरेटली, दिस एंड दिस इज हिंज एंड दिस इज फिक्स्ड, दिस इज ए, दिस इज बी, दिस इज बी, दिस इज सी। अब देखिए यहां पर जैसे कि मैंने ये देखा, यहां पर आप देखेंगे
कि ये रिजिड ज्वाइंट है. इफ देयर इज रिजिड ज्वाइंट तो मोमेंट भी होगा, एक्सियल फोर्स भी होगा, शियर. तो इसमें एक हॉरिजॉन्टल आएगा एफ एक्स, जो इसमें एफ एक्स हॉरिजॉन्टल होगा वो इसमें शियर बन जाएगा, दैट विल बी अगेन एफ एक्स. इसमें अगर अपवर्ड है दिस इज एफ वाई, तो इसमें एफ वाई ये बन जाएगा एफ वाई. एंड इफ देयर इज बेंडिंग इन दिस डायरेक्शन तो इसमें ये अपोजिट डायरेक्शन में होगा. अब देखिए, तो दिस इज द डायरेक्शन, राइट. तो ये वर्टिकल सेम होगा. सो द सेम वर्टिकल फोर्स इन हॉरिजॉन्टल मेंबर इज शियर फोर्स, एंड द सेम वर्टिकल फोर्स इन वर्टिकल मेंबर इज एक्सियल फोर्स. द सेम दिस हॉरिजॉन्टल फोर्स इन हॉरिजॉन्टल मेंबर इज एक्सियल फोर्स, एंड दिस इज बिकमिंग व्हाट, दिस इज बिकमिंग एक्सियल फोर्स. एंड दिस इज बेंडिंग मोमेंट, एंड दिस इज ऑल्सो सेम बेंडिंग मोमेंट, क्योंकि ये तो है तो जेड के अबाउट ही. तो ये बेंडिंग मोमेंट अपर फेस में सैगिंग प्रोड्यूस करेगा. जो टॉप फेस में ये आ रहा है सैग कॉन्वेक्स, इसको हम थोड़ा बाद में साइन कन्वेंशन सीखना पड़ेगा. अगर ये रेफरेंस फेस होगा इस वाला, तो यहां पर भी ये सैगिंग करेगा. इधर ऊपर वाला रेफरेंस है तो ये भी सैगिंग. तो अगर आउटर फेस में इफेक्ट आप देखोगे तो दोनों बेंडिंग मोमेंट का सेम इफेक्ट दिखाई देगा, राइट. ये भी कंप्रेस करने की कोशिश करेगा ऊपर की फेस को, ये भी कंप्रेस करने पर कोशिश करेगा इस फेस को. कंप्रेस का मतलब कि जब फोर्स अप्लाई होगा बेंडिंग मोमेंट, तो वहां पे कंप्रेसिव स्ट्रेस आ जाएगा बेंडिंग की वजह से, राइट. तो इंटरनल फोर्सेस आर एक्सियल फोर्स, शियर फोर्स, बेंडिंग मोमेंट. अगर 3D होगा तो टॉर्क भी आ जाएगा. फिर शियर के दो कंपोनेंट हो सकते हैं, बेंडिंग के दो कंपोनेंट हो सकते हैं. तो ये है रिजिड ज्वाइंट. अब इसी तरह से हम रिजिड ज्वाइंट के बाद देखते हैं 2D हिंज या फिर पिन. इंटरनल पिन की बात कर रहे हैं, हिंज या पिन, इंटरनल पिन, इंटरनल पिन. अब ऐसे देख लीजिए, जैसे ये है फिक्स, ये एक हिंज है, ये दूसरा सपोर्ट है. अब जरा देखिए, दिस बी, दिस इज ए. अब आप मुझे सी, बी पर बताइए क्या मोमेंट जीरो होगा कि नहीं, बिकॉज बी परमिट्स रोटेशन. इसको हॉरिजॉन्टल रखिए, इसको रोटेट कर दीजिए, या इसको हॉरिजॉन्टल रखिए, इसको रोटेट कर दीजिए, ये दोनों को रोटेट कर दीजिए. सो देयर इज पॉसिबिलिटी दैट बोथ द मेंबर्स कैन रोटेट इंडिपेंडेंटली. इसका मतलब मोमेंट यहां पर जीरो होगा. बेंडिंग मोमेंट विल बी हाउ मच, तो बेंडिंग मोमेंट जीरो होगा. तो यहां पर क्या क्या हो सकता है, इंटरनल रिएक्शन हियर कैन बी टू. क्या क्या हो सकते हैं, एक हो सकता है एफ एक्स, एक हो सकता है एफ वाई. एफ एक्स का मतलब एक्सियल फोर्स और एफ वाई का मतलब शियर फोर्स. तो जब भी किसी बीम में इंटरनल हिंज दिया होगा तो इंटरनल हिंज पर बेंडिंग मोमेंट क्या होगा, जीरो. एक एडिशनल कंडीशन मिल जाएगी, बेंडिंग मोमेंट एट इंटरनल हिंज विल बी जीरो. एडिशनल कंडीशन मिल गया. अगर ये मान लीजिए रोलर होता तो नंबर ऑफ रिएक्शन हमारे पास कितने होते 2D लोडिंग में. अगर टू डायमेंशनल लोडिंग है तो एक रिएक्शन, दूसरा रिएक्शन, तीसरा रिएक्शन और यहां पर चौथा रिएक्शन. हमारे पास थ्री तो जनरल इक्वेशंस ऑफ इक्विलिब्रियम है, सिग्मा एफ एक्स जीरो, सिग्मा एफ वाई जीरो, सिग्मा एम जेड जीरो. पूरे बीम के लिए सिग्मा एम जेड जीरो है, समेशन ऑफ मोमेंट. और एक फोर्थ कंडीशन क्या आ गया, एडिशनल बेंडिंग मोमेंट एट इंटरनल हिंज ऑल्सो जीरो. तो हम चार रिएक्शंस निकाल सकते हैं. अब हमारे पास चार इक्वेशंस है, क्या समेशन ऑफ फोर्स इन एक्स डायरेक्शन जीरो, समेशन ऑफ फोर्स इन वाई डायरेक्शन जीरो, समेशन ऑफ फोर्स इन जेड डायरेक्शन जीरो, राइट, समेशन ऑफ मोमेंट अबाउट जेड एक्सिस जीरो. तीन ये, और एक चौथा इक्वेशन आ गया बेंडिंग मोमेंट एट द इंटरनल हिंज पॉइंट जीरो. तो इंटरनल हिंज जब भी किसी मेंबर में दिया होगा उस पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट रिलीज हो जाता है. आप देखिए हमारे हाथ में ये जो पॉइंट है एल्बो का ज्वाइंट, ये इंटरनल हिंज है, ये परमिट करता है रोटेशन. दिस इज इंटरनल हिंज, ये फिर इंटरनल हिंज है, दिस ऑल्सो परमिट्स. तो जितने भी ज्वाइंट्स होते हैं इंटरनल वो है. आप डोर देखिए, जैसे डोर में कोई भी है आप उसको रोटेट कर सकते हैं, वो हिंज है, हिंज कैन रोटेट. सो रोटेशन इज अलाउड, दैट मीन्स इंटरनल हिंज, राइट. ये इंटरनल हिंज हो गया. अब है तीसरा है इंटरनल रोलर. इंटरनल रोलर बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है. एक बीम ये है और ये बीम किसी दूसरे बीम पर रखा हुआ, दोनों अलग अलग बीम है बट वन इज कैप्ट ओवर द अदर, सो यू कैन ट्रांसफर द इफेक्ट ऑफ दिस लोड ऑन दिस बीम.
तो दिस इज रोलर, और इस रोलर की वजह से क्या होगा, देयर विल बी इंटरनल रिएक्शन। अगर आप इसका फ्री बॉडी डायग्राम ड्रॉ करेंगे तो आप देखिए यहां पर एक रिएक्शन आएगा और सेम रिएक्शन नीचे आएगा और फिर यहां पर रिएक्शन आएंगे, और इस रिएक्शन की वजह से देयर कैन बी हॉरिजॉन्टल वर्टिकल मोमेंट। हालांकि इफ देयर इज नो नेट हॉरिजॉन्टल फोर्स दिस में बिकम जीरो, हॉरिजॉन्टल फोर्स में बिकम यहां पर आर एक्स हो सकता है जीरो हो जाए क्योंकि इसमें और कोई हॉरिजॉन्टल लोड नहीं है, बट दिस इज इंटरनल रिएक्शन एंड दैट इंटरनल रिएक्शन इज दिस, एंड व्हाट इज दिस, इसको हम देख सकते हैं दैट इज इन वाई डायरेक्शन, फोर्स इन वाई डायरेक्शन। तो ये क्या है, शियर या एक्सियल बताइए, इस बीम के लिए शियर है या एक्सियल है, शियर। ये एफ वाई क्या है, इसके लिए क्या है, शियर, एंड दिस ऑल्सो कैन गिव द मोमेंट, यहां पर भी रिएक्शन होंगे, दोज कैन बी फाउंड। तो ये इंटरनल रोलर, तो एट इंटरनल रोलर नंबर ऑफ इंटरनल रिएक्शंस आर हाउ मेनी, वन, राइट, वन ओनली इंटरनल रिएक्शन। तो यहां पर भी बेंडिंग मोमेंट जीरो है, यहां पर और क्या जीरो है, और क्या जीरो है, एक्सियल फोर्स जीरो है दोनों बीम में, एक्सियल फोर्स ऑल्सो जीरो। तो यहां पर दो एडिशनल इक्वेशन है, एक एक्सियल फोर्स भी जीरो है, दूसरा बेंडिंग मोमेंट भी जीरो है, राइट, और एक सिर्फ इंटरनल रिएक्शन है और वो है ये शियर फोर्स इंटरनल रिएक्शन। अब एक लास्ट है लिंक, राइट, लिंक, अगर ये दोनों मेंबर्स काफी ज्यादा हाइट पर हैं, राइट, ये इस तरह से इनको अगर ज्वाइंट करना है एंड वी वांट टू ज्वाइन दीज टू मेंबर्स, तो एक हिंज यहां पे लगाइए, एक हिंज यहां पे लगाइए, दिस इज वन बीम, दिस इज सेकेंड बीम, और ये हिंज है, ये भी हिंज है, इसको बोला जाता है लिंक, लिंक, ये हिंज है, तो यहां पर बेंडिंग मोमेंट जीरो है, दिस इज ऑल्सो हिंज, हियर ऑल्सो बेंडिंग मोमेंट इज जीरो, एंड देयरफॉर इफ इट इज ए, दिस इज बी, दिस इज सी, दिस इज डी, तो एम एट बेंडिंग मोमेंट एट बी इज ऑल्सो जीरो, बेंडिंग मोमेंट एट सी इज ऑल्सो जीरो, तो दिस एक्सियल मेंबर विल हैव ओनली एक्सियल फोर्स, इसमें कोई सिर्फ एक्सियल फोर्स यहां पर आएगा, राइट, क्योंकि बोथ दीज कैन मूव, ये हॉरिजॉन्टल में फ्री है, ये हॉरिजॉन्टल के लिए फ्री है, तो हॉरिजॉन्टल मूवमेंट यहां पर अलाउड है, मतलब प्रिवेंटेड नहीं है, हॉरिजॉन्टल मूवमेंट अलाउड है, रोटेशन भी अलाउड है, सो हियर डेल्टा एक्स इज नॉट जीरो, मोमेंट मतलब थीटा इज ऑल्सो नॉट जीरो, हियर ऑल्सो डेल्टा एक्स इज नॉट जीरो एंड थीटा इज ऑल्सो नॉट जीरो, सिर्फ वर्टिकल मूवमेंट इसका रिस्ट्रिक्टेड है, इलास्टिकली हो सकता है बट फ्री बॉडी डिस्प्लेसमेंट नहीं हो सकता, इलास्टिक हो सकता है फ्री बॉडी नहीं हो सकता, तो इसलिए यहां पर दिस विल अंडरगो ओनली एक्सियल फोर्स, इट विल हैव ओनली एक्सियल फोर्स, और इसका एक्सियल फोर्स इसके लिए शियर फोर्स बन जाएगा, इसका एक्सियल फोर्स इसके लिए शियर फोर्स बन जाएगा, राइट। तो फ्री बॉडी डायग्राम अगर आप इन तीनों का देखोगे तो जैसे ये ऊपर वाले के लिए है, ये हो गया आपका लिंक हो गया, दिस इज लिंक, और ये फिर हॉरिजॉन्टल हो गया नीचे, राइट, इस तरह से, तो दिस इज समथिंग आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, दिस इज द केस ऑफ फ्री बॉडी डायग्राम। तो ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, और ये सी और ये डी, राइट। तो दिस इज द लिंक। अब आप इंटरनल में स्लीप भी है, इंटरनल का मतलब कि जैसे एंटीना अगर आपने देखा हो तो एंटीना की तरह एक स्लीप भी हो सकता है, जैसे एक यह है और वन टू थ्री फोर, वन टू थ्री फोर, या जितने भी ले लें, थ्री फोर मतलब नॉट नेसेसरी थ्री फोर, वन टू थ्री फोर, वन टू थ्री फोर, और ये एक स्लीप हो गया ऐसा हॉलो, और मेंबर इज दिस एंड दिस इज बीम, दिस इज फ्रेम। अब आप देखिए जरा, दिस रोलर कैन परमिट मूवमेंट इन एक्स डायरेक्शन, तो डेल्टा एक्स विल नॉट बी जीरो, इसका मतलब एफ एक्स जीरो रहेगा, डेल्टा एक्स विल नॉट बी जीरो, डेल्टा एक्स होगा इसका मतलब फोर्स जीरो होगा, लेकिन वर्टिकल शियर फोर्स विल नॉट बी जीरो, एक्सियल फोर्स जीरो है, एक्सियल फोर्स यहां पर जीरो है, शियर फोर्स जीरो नहीं है, बेंडिंग मोमेंट होगा,
bending moment is not zero. So rotation is not permitted. Axial movement khali permit hai. And vertical translation with respect to each other is not allowed. आपने ये चीज ऐसे joints देखे होंगे कि ऊपर से कोई sleeve लगा दो और दोनों member inside. Especially ये provide करते हैं thermal stresses के लिए कि अगर बहुत ज़्यादा heat होगा तो horizontally ये थोड़ा बहुत movement हो सके freely ताकि stress develop ना हो. So this is the kind of the sleeve joint. तो स्ट्रक्चर स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल दे हैव एंडलेस कॉन्सेप्ट्स. मैंने थोड़ा फास्ट करके पढ़ाया आपको. आई डोंट नो कि हाउ मच यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड, लेकिन मैं अब सारी चीजों को समराइज कर रहा हूं. फिर जरा आप लोग आ जाइए राइट और स्टार्ट करता हूं समरी से. टू डायमेंशनल टाइप ऑफ सपोर्ट, फिक्स सपोर्ट. फिक्स सपोर्ट में कितने रिएक्शन, 1, 2, 3, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल एंड मोमेंट, राइट. तो तीन रिएक्शंस हैं, आरएक्स, आरवाई एंड मोमेंट. अभी आपको एमजेड में अगर कंफ्यूजन हो तो बता दूंगा अभी लास्ट में. फिर मैंने फिक्स का एग्जांपल लिया, ये फिक्स सपोर्ट. फिक्स सपोर्ट में मैंने बताया कि डिफ्लेक्शन तीनों डायरेक्शन में नहीं होंगे और इसका इलास्टिक कर्व कुछ ऐसा बनेगा. दिस इलास्टिक कर्व will remain horizontal from this point. जहां भी bending moment नहीं होगा वो portion inclined और straight हो सकता है या horizontal और straight हो सकता है, right? क्योंकि यहां तक तो deflection curve होगा और इसके बाद straight line. But चूंकि ये fix है, fix की वजह से यहां पर slope नहीं होगा, right? तो theta at this point will be zero. तो this is the second. अब हम simply supported beam लेते हैं. Hinge support, pin support. तो hinge का मतलब pin. Pin permits the rotation, but pin does not permit translation. So delta x is 0, delta y is 0. जिस direction में delta नहीं होगा, उस direction में reaction जरूर होगा. तभी delta 0 है. So rx and ry will occur. And delta x, delta y will be 0. Theta in this case will not be 0. क्योंकि इस joint पर theta हो सकता है, क्योंकि ये free है rotate करने के लिए. There will be two reactions. Right. उसके बाद हम देखते हैं, simple support. Simple support is that which is here. Simple support is this, right? कि जो just रखा हुआ. Roller support में भी एक reaction था. Rocker support में भी एक reaction था. Roller and rocker I have shown you. Simple support is this which provides only one reaction, that is in the perpendicular to the plane of. ये जैसे horizontal plane पे रखा हुआ है, तो vertical reaction है, right? और इन सारे supports को हमने एक साथ देखा था. कि ये हो गया पिक सपोर्ट, हिंज सपोर्ट, हिंज सपोर्ट, राइट, रोलर सपोर्ट, एग्जांपल ऑफ रोलर सपोर्ट, रॉकर सपोर्ट, राइट. अब इसके बाद फिर एक मैंने सपोर्ट बताया था, डबल रोलर सपोर्ट. तो डबल रोलर सपोर्ट परमिट्स ओनली मूवमेंट इन वन डायरेक्शन. जैसे शटर का एग्जांपल बताया था, वर्टिकल रिएक्शन होगा, रिएक्टिव मोमेंट भी होगा. इट कैन परमिट द मूवमेंट इन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन, इट विल नॉट परमिट द मूवमेंट, राइट. ये रोटेशन अलाउ नहीं करेगा. जैसे शटर है, उसको आप ना ऐसे तरह से नहीं घुमा सकते, उसको सिर्फ ऊपर नीचे ले जा सकते हैं जिस डायरेक्शन में वो अलाउड है. फॉर दिस इज द केस. तो हियर विल बी टू रिएक्शंस, राइट. दीज टू रिएक्शंस विल बी, एक मोमेंट रिएक्शन होगा और एक एक्सियल रिएक्शन होगा, राइट. तो यहां वर्टिकल डायरेक्शन में रिएक्शन होगा और मोमेंट होगा, बट हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन फ्री होगा, राइट. इसके बाद फिर हम अगर और देखते हैं आगे, तो आई टोल्ड यू प्रॉप कैंटिलीवर. तो दिस इज द प्रॉप्ड कैंटिलीवर. एक सपोर्ट प्रॉप है और एक सपोर्ट यहां पर फिक्स है, तो प्रॉप में भी आ रहा है. तो एक रिएक्शन यहां पर आएगा, थ्री रिएक्शंस विल बी हियर. एंड दिस इज द केस व्हेन देयर इज 2D लोडिंग. बाय चांस अगर ये सिर्फ वर्टिकल लोड लगा हुआ है तो हॉरिजॉन्टल फोर्स भी जीरो, तो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन भी जीरो. कि जैसे ही सिग्मा एफएक्स जीरो करेंगे तो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन की वैल्यू जीरो आ जाएगी. ये रिएक्टिव वैल्यूज हैं, ये रिएक्शंस हैं एट दी सपोर्ट, राइट. तो इसी तरह से फिर हमने 3D की बात की थी. तो 3D अगर फिक्स सपोर्ट है, एट फिक्स सपोर्ट इन 3D, तो वहां पर 6 कंपोनेंट्स हो सकते हैं, डेल्टा एक्स, डेल्टा वाई, डेल्टा जेड, थीटा एक्स, थीटा वाई, थीटा जेड. तो 6 इक्वेशंस होते हैं. एंड हियर आई टोल्ड यू द डिफरेंट 6 डायरेक्शंस आल्सो, कि एक डायरेक्शन इस डायरेक्शन में हो सकता है एंड दैट कैन बी इन दिस डायरेक्शन आल्सो. सो दिस वाज द डिस्कशन व्हिच आई हैव गिवन यू इन दैट केस. नाउ आपको मैंने फिर अलग-अलग चीजें, इंटरनल हिंज भी बताया,
इंटरनल जॉइंट्स में बताया कि जैसे ये बीच का पार्ट है यहां का, तो इसका फ्री बॉडी डायग्राम क्या होगा। फिर इंटरनल हिंज बताया कि अगर बीच में इंटरनल हिंज आ गया तो इस पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट जीरो हो जाएगा। अगर इंटरनल रोलर है तो बेंडिंग मोमेंट भी जीरो हो जाएगा, एक्सियल डिस्प्लेसमेंट नहीं है तो एक्सियल फोर्स भी जीरो हो जाएगा। फिर इसी तरह से यहां पर अगर हमने देखा कि व्हाट कैन बी दी नेक्स्ट राइट, इसके बाद हम देख सकते हैं नेक्स्ट इज दी फ्लाइट नंबर, आई कैन टेक यू नेक्स्ट वन, इंटरनल बेंडिंग मोमेंट एंड दिस इज 1, 2, 3, 4 यस लिंक। सो लिंक के केस में देयर विल बी जीरो बेंडिंग मोमेंट, जीरो बेंडिंग मोमेंट राइट। हॉरिजॉन्टल इज फ्री क्योंकि इधर तो कुछ सपोर्ट नहीं है, हॉरिजॉन्टल यहां पर भी फ्री है जाने के लिए। सो दिस विल हैव ओनली एक्सियल रिएक्शन, तो लिंक में सिर्फ एक्सियल फोर्स होता है एंड दैट एक्सियल फोर्स बिकम शियर फोर्स फॉर दिस मेंबर एंड फॉर दिस मेंबर। लिंक में शियर होगा, लिंक में एक्सियल और इसके लिए शियर, इसके लिए शियर बन जाएगा। यहां पर शियर है, अब वो शियर या ट्रांसवर्स फोर्स इसमें फिर बेंडिंग मोमेंट दे सकता है। दिस वर्टिकल ट्रांसवर्स फोर्स कैन गिव द मोमेंट हियर। फिर इसके बाद फिर हम लोगों ने देखा राइट, ये एक स्लिप ज्वाइंट है व्हिच इज परमिटिंग ओनली एक्सियल डिस्प्लेसमेंट। आप मान लो इस पे लोड लगा दो सिर्फ इस पोर्शन में, तो इसका एक्सियल डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। इसका मतलब कि इसमें एक्सियल रिएक्शन यहां पर नहीं होगा, बट देयर विल बी वर्टिकल इंटरनल एंड देयर विल बी रिएक्टिव मोमेंट। सो दीज आर दी डिफरेंट काइंड ऑफ दी फोर्सेस। अब मैं बिफोर आई समराइज आई जस्ट वॉन्ट टू टेल यू सम इंपॉर्टेंट थिंग विच यू हैव टू अंडरस्टैंड, दैट इज माई लास्ट कॉन्सेप्ट फॉर दी टूडे। अभी तक आप वो सोच रहे होंगे शियर फोर्स का क्या हुआ, बेंडिंग मोमेंट का क्या हुआ। एक मैंने आपको जनरल अभी आपको आइडिया दिया था, इसी डायग्राम को थोड़ा बड़ा करके मैं आपको बता रहा हूं। राइट, जरा इस डायग्राम को देखिए। हियर आई कैन शो यू दिस इज एक्स, दिस इज वाई एंड दिस इज जेड। ए बी सी डी, ए बी सी डी इज प्लेन, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस एंड जेड एक्सिस आर थ्री परपेंडिकुलर, म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शंस। दिस इज एक्स, दिस इज वाई, दिस इज जेड राइट, एक्स वाई एंड जेड। अब यहां पर आपको न्यूट्रल एक्सिस एंड सेंट्रोइडल एक्सिस में अंतर समझना है। सेंट्रोइडल एक्सिस, न्यूट्रल एक्सिस का मतलब होता है दैट एक्सिस एट विच द रिजल्टेंट स्ट्रेस इज जीरो। न्यूट्रल एक्सिस का मतलब होता है द एक्सिस एट विच द रिजल्टेंट स्ट्रेस इज जीरो राइट, नॉर्मल स्ट्रेस एट दैट एक्सिस इज जीरो। सेंट्रोइडल एक्सिस मींस इट पासिस थ्रू द सीजी। अगर ये लॉन्गिट्यूडनल है तो लॉन्गिट्यूडनल सेंट्रोइडल एक्सिस हो सकता है, तो एक्स कैन बी लॉन्गिट्यूडनल सेंट्रोइडल एक्सिस, लॉन्गिट्यूडनल सेंट्रोइडल एक्सिस एक्स एक्स। अब आप यहां पर एक पॉइंट ध्यान दीजिए, इफ देयर इज रोटेशन अबाउट एक्स एक्स, बताइए एक्स एक्स इज लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस और ट्रांसवर्स एक्सिस। इफ देयर इज रोटेशन अबाउट एक्स एक्स, तो रोटेशन अबाउट एक्स एक्स इज लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस, तो जब भी लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के अबाउट रोटेशन होगा क्या कहलाएगा, टॉर्क या बेंडिंग मोमेंट। एवरी वन ऑफ यू विल एग्री टॉर्क, बट एक्चुअली ये क्या है, मोमेंट टॉर्क है, ये टी ओ आर क्यू यू ई, बट एक्चुअली ये टॉर्क क्या है, मोमेंट अबाउट विच एक्सिस एक्स एक्स, मोमेंट अबाउट एक्स एक्स है, ये सिंपली एम एक्स कह दीजिए। अगर ये लोड कॉजेज
रोटेशन अबाउट जेड जेड. देखिए जेड जेड इज दिस, आप यहां पर ध्यान से समझिए, जेड जेड इज दिस, दिस इज जेड जेड. इफ द रोटेशन इज हैपनिंग अबाउट जेड जेड, ये जेड जेड है, तो ये जो वर्टिकल प्लेन है ये ऐसे रोटेट करेगा. हॉरिजॉन्टल इज जेड जेड, तो प्लेन इज रोटेटिंग अबाउट हॉरिजॉन्टल एक्सिस. तो जब भी वर्टिकल लोड होगा, वर्टिकल फोर्स इन वाई डायरेक्शन, दैट मे कॉज रोटेशन ऑफ दिस प्लेन अबाउट जेड जेड. इसलिए 2D के केस में एम जेड लिखा था हमने. रिएक्शन मोमेंट क्या लिखा था? एम जेड. एम जेड इसलिए लिखा था क्योंकि जब भी वर्टिकल लोड होगा द बेंडिंग विल कॉज द रोटेशन अबाउट जेड जेड, क्योंकि दैट मोमेंट विल कॉज, अगर आप डाउनवर्ड लोड लगाओगे और ये कैंटिलीवर है तो दिस पोर्शन अबव द जेड जेड विल बी इन टेंशन एंड दिस पोर्शन बिलो द जेड जेड विल बी इन कंप्रेशन. तो ये टेंशन फेस होगा, ये कंप्रेशन फेस होगा. तो मोमेंट अबाउट जेड जेड, अगर ये हॉगिंग मोमेंट है तो ऊपर टेंशन नीचे कंप्रेशन, अगर सैगिंग मोमेंट है तो अपर फेस विल बी इन कंप्रेशन एंड लोअर फेस विल बी इन टेंशन. दैट इज वाई समीशन ऑफ मोमेंट अबाउट जेड जेड हमने लिखा था एक्स वाई प्लेन के लिए. लेकिन मोमेंट कैन ऑल्सो हैपन अबाउट वाई वाई, अगर 3D लोडिंग है तो मोमेंट अबाउट वाई वाई भी हो सकता. अब देखिए अगर हम वाई वाई लेते हैं तो मैं इसको थोड़ा पीछे ले जाता हूं, इसको मिटा देते हैं, राइट. तो इसको मैंने डिलीट कर दिया, आई एम डिलीटिंग दिस एंड दिस इज नाउ क्लियर. एंड थोड़ा और पीछे ले जाते हैं, अब देखो दिस आई हैव डिलीटेड दिस, राइट. इफ आई वॉन्ट टू मेक, आई वॉन्ट टू शो द इंपैक्ट ऑफ द मोमेंट अबाउट वाई वाई. अब एम वाई का इंपैक्ट देखिए, यह है एक्सिस, तो एक पोर्शन कंप्रेशन में एक टेंशन में. अब डिपेंड करता है कि मोमेंट कैसे लगा है, अगर मोमेंट इज लाइक दिस तो दिस पोर्शन विल बी इन टेंशन, दिस विल बी इन टेंशन, पूरा का पूरा ये टेंशन में होगा एंड दिस पोर्शन विल बी इन कंप्रेशन इफ दिस इज द डायरेक्शन ऑफ मोमेंट. मोमेंट ऐसे जाके ऐसे जा रहा है, तो दिस पोर्शन विल बी इन कंप्रेशन, दिस विल बी इन टेंशन. तो जब भी बेंडिंग होगा तो वन पोर्शन ऑफ द सेक्शन विल बी इन कंप्रेशन, अदर विल बी इन टेंशन. और जहां पर कंप्रेशन टू टेंशन चेंज हो रहा है उसको कहते हैं न्यूट्रल एक्सिस. तो दिस इज द न्यूट्रल एक्सिस फॉर एम वाई. एम वाई के लिए ये न्यूट्रल एक्सिस है, एम जेड के लिए ये न्यूट्रल एक्सिस था. तो जब भी हम लिखेंगे एम जेड तो जेड जेड इज द न्यूट्रल एक्सिस, अगर हम लिखेंगे एम वाई तो वाई वाई इज द न्यूट्रल एक्सिस, अगर हम लिखेंगे एम एक्स तो एक्स एक्स इज न्यूट्रल एक्सिस. तो टॉर्क के केस में एक्स एक्स इज न्यूट्रल, वहां पर स्ट्रेसेस जीरो हैं रिजल्टेंट, इसलिए इसको टॉर्क बोलते हैं. तो अगर रोटेशन ऑफ द क्रॉस सेक्शन इज हैपनिंग अबाउट द लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस इट इज टॉर्क, इफ रोटेशन ऑफ द प्लेन इज हैपनिंग अबाउट द ट्रांसवर्स एक्सिस इट इज बेंडिंग. अब ट्रांसवर्स एक्सिस में अगर बेंडिंग इज इन वर्टिकल प्लेन तो न्यूट्रल एक्सिस हॉरिजॉन्टल होगा, अगर बेंडिंग इज इन हॉरिजॉन्टल प्लेन जैसे ये बताया था एम वाई तो न्यूट्रल एक्सिस वर्टिकल होगा. सो न्यूट्रल एक्सिस विल बी ट्रांसवर्स एक्सिस इन बेंडिंग एंड इन टॉर्क लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस. सो आई हैव कंप्लीटेड दिस, देयर इज लॉट मेनी थिंग्स विच कैन बी डन विच आर पॉसिबल टू एनालाइज एंड स्टडी. इसी तरह से शियर फोर्स का भी मैंने बताया था, अगर वर्टिकल ट्रांसवर्स फोर्स है तो वर्टिकल शियर फोर्स कहलाएगा, हॉरिजॉन्टल ट्रांसवर्स फोर्स है तो हॉरिजॉन्टल शियर कहलाएगा, परपेंडिकुलर है तो नॉर्मल फोर्स कहलाएगा, एक्सियल फोर्स जिसको नॉर्मल थ्रस्ट कह सकते हैं कंप्रेशन में और एक्सियल फोर्स कह सकते हैं इन जनरल टेंशन में. सो आई हैव कंप्लीटेड दिस टूडेज डिस्कशन, बट दिस इज अ बिग टॉपिक, इट इज जस्ट द बिगिनिंग ऑफ understanding of the shear force and bending moment. It is not completed. It is just the beginning and understanding of the shear force and bending moment. उसके पहले हमें समझना होता है कि shear force आएगा कैसे, shear force bending moment है क्या. अब आपको समझ में आ गया होगा कि shear force bending moment internal forces है member में. जब हम कहीं पर cut करके visualize करेंगे
तो शियर फोर्स होंगे। अगर वो ट्रांसवर्स है, मेंबर के पैरेलल है, क्रॉस सेक्शन के पैरेलल है, तो शियर। अब शियर वर्टिकल भी हो सकता है और हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है, राइट। तो ये हमारे मेंबर पर डिपेंड करता है कि शियर कहां कैसा होगा, लोडिंग पर भी डिपेंड करता है। सो आई हैव डिस्कस दिस। अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा, ठीक लगा, तो आप इन चीजों को आप कमेंट बॉक्स पे जरूर लिखिए, क्योंकि जब आप लोग कमेंट लिखते हैं तो उन चीजों से हमें आइडिया लगता है कि हाउ वी आर मूविंग अहेड। एंड इफ यू वांट मोर वीडियोस तो आप इस चीज को जरूर लिखिएगा। एंड आई रिक्वेस्ट टू ऑल ऑफ यू कि यू स्टडी एट योर होम, कीप ऑन वॉचिंग दी मेड इजी वीडियोज। वी आर अपलोडिंग द वीडियोज ऑफ अदर टीचर्स ऑल्सो इन ऑल दी फोर ब्रांचेस। And if you find these things useful, you please comment and share with your friends also, especially those who are MedEG students, they must watch. And as soon as lockdown period will be over, the classes will resume. And class teaching is definitely something which cannot be substituted through the online teaching. I personally believe class teaching is something where we have the two-way interaction and in a better way can be explained. यहाँ थोड़ा मुझे fast जाना पड़ रहा था क्योंकि lot many things are required to be explained. And finally, I will say thank you very much for watching this video. Jai Hind.